Yes, now we can have the presentation. Screen is very well visible. Slideshow and okay. So we have ended the last session by talking about the sequence of numbers, the pattern of it, and at the end we worked on a simple sequence of letters. And the results are there with me. We might release it at the end together. But on an average, the student has performed good. I can see the median or the data, average of the data was around 8. So most of the students has performed well in it. I assume this process goes further. But today we are going to work on the concept of time and work. This is a basic fundamental mathematics that we have learned in our school also. Right? At that time, our focus was to understand the concept and try to solve some simple problem. But when we come for the competitive examination, the same topic has been asked, but the two different requirements are there. You should know the concept. Apart from that, you should have a good speed and the difficulty level will be a bit higher. So today, I'll be starting with the concept of quant. The topic is time and work. Over here, what kind of a question would you see in the examination? आप एग्जाम में अगर जाओगे तो कैसे टाइप के क्वेश्चन आपको दिखने वाले हैं? There could be a question like time and work deals with the time taken, यानी कि यहाँ पे कैसे टाइप के प्रॉब्लम होगे, यानी कि इंडिविजुअल ने कितना टाइम लिया है काम खत्म करने के लिए, या फिर ग्रुप ऑफ पीपल ने कितना टाइम लिया है टू कंप्लीट द वर्क, एंड बेस्ड ऑन दिस डेटा यू हैव टू आंसर सम क्वेश्चन, यानी कि इट माइट बी ए कंप्लीट द वर्क इन दिस मेनी डे, बी कंप्लीट द वर्क इन दिस मेनी डे, हाउ मेनी डेज दे विल टेक टू complete the work if they work together, अगर together वाला दिया है तो individual वाला पूछेंगे, alternative day काम कर रहे हैं तो किस तरीके से होगा, अगर suppose they have completed the work and they get some amount, तो वो amount किस तरीके से divide होगा, उनकी efficiency क्या है, एक बंदा दूसरे बंदे से बहुत ज्यादा efficient है तो कितना efficient है, वो सारे टाइप के जो questions होंगे वो आज हम लोग यहाँ पर देखते हैं in detail, okay? But before we start, let us just start with a basic fundamental time and work. Time and work problem is sabse zyada important cheez hoti hai. Whenever you see this two word, time and work, yani ki mere dimag mein ek teesri cheez chal rahi hai. Right? Suppose if I am assigned a work to one student who is completing the work in 2 days and other student taking 10 days. I can say that the first student is more effective. He is more efficient. The rate at which he is doing the work is higher than the second student. Right? So the most important thing comes in the concept of time and work is the rate at which the work is done. So sabse pehla concept hai, rate of work kya hota hai? The rate of work is such thing, but amount of work done divided by the time. Right? Kitna kaam kar rahe ho, kitne time mein kar rahe ho, wo cheez ke upar hamara rate of work decide hota hai. Theek hai? Slowly, what we are going to see is ये rate of work का use होने वाला है। तो सबसे पहला चीज़ सीख रहे हैं, what is the meaning of the word rate of work? Rate of work. अगर आपने इससे पहले कभी rate word सुना था क्या? जब कभी भी आप कभी भी prepare कर रहे हो, अगर word आता है rate, so that is denoted by whenever you see this work rate ना, यानी कि आप per unit के बारे में बात कर रहे हो, and it is always calculated by dividing it with the time. अपार्ट फ्रॉम दैट अगर सपोज मेरे पास फॉर्मूला था W डिवाइडेड बाय T इक्वल टू R, तो मैंने क्या कर दिया, इस T को यहां से मल्टीप्लाई कर रहा था तो सामने भेज दिया, राइट, नीचे डिवाइड कर रहा था तो सामने जाके मल्टीप्लाई करेगा, सो W इक्वल टू T इनटू R. दिस इज द थिंग, रिलेशन बिटवीन वर्क, टाइम टेकन टू कंप्लीट दैट वर्क एंड रेट ऑफ वर्क, राइट. सो दिस इज वेरी बेसिक फंडामेंटल. After this, over here, as I said, there are multiple type of a questions. So I'm just showing it over here. हम लोग सबको detail में देखेंगे. पूछेंगे, what is an efficiency of a person? Efficiency यानी कि वो कौन से rate पे काम करता है. So that is given by R is work done divided by time taken. Okay. To find the time taken by individual to do a piece of work. यानी कि data दिया होगा. वहां से आपको पूछेंगे इन हाउ मेनी डेज ए कैन कंप्लीट द वर्क, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं, या फिर पूछ सकते हैं कि ए बी सी अलग अलग इतने टाइम में करते हैं तो ए बी सी ग्रुप में साथ में अगर काम करेंगे तो इन हाउ मेनी डेज दे कैन कंप्लीट द वर्क.
ये एक तीसरा टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर वर्क डन बाय द इंडिविजुअल इन अ सर्टेन टाइम, यानी कि बोलेंगे कि अगर वो 10 दिन में पूरा काम कर देता है तो वो 3 दिन में कितना काम करेगा, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस भी आपको दिख सकते हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, इफ द वर्क डन बाय अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल इज गिवन, आपको किसी एक के बारे में कुछ तो कुछ बताना होगा, राइट? दिस आर द बेसिक टाइप ऑफ अ क्वेश्चंस। बार बार उस चीज के बारे में बात नहीं करेंगे, सीधा का सीधा जंप करेंगे एक ऐसे कॉन्सेप्ट के ऊपर जो हमें यूज होने वाला है, राइट? सो उसके लिए सबसे पहली चीज क्या है, जब कभी भी मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, सबसे पहला आप ये अज्यूम कर लो कि क्वेश्चन ह्यूमन के लिए नहीं बनाया गया। बिकॉज हमारी टेंडेंसी क्या होती है कि सपोज अगर मैं आपको एक काम देता हूं कि भाई आपको है ना एक असाइनमेंट देना है मुझे 5 दिन के अंदर, सब लोग क्या करते हैं, 4 दिन आराम करते हैं और फिर लास्ट दिन किसी में से कॉपी कर लेते हैं। लेकिन जब कभी भी आप यहां पर क्वेश्चन देखने वाले हो, इन दिस क्वेश्चन देयर इज अ फर्स्ट पॉइंट दैट द वेयर इज द पर्सन परफॉर्म्स अ वर्क यूनिफॉर्मली, यानी कि अगर मैंने आपको कुछ काम दिया है और वो 5 दिन में खत्म करना है तो आपका टास्क क्या होगा, हर एक दिन आपको 20% ऑफ वर्क खत्म करना होगा, यू हैव टू कंप्लीट 20% ऑफ द वर्क डेली, तब जाके 5 दिन में आपका 100% काम खत्म होने वाला है। द फर्स्ट थिंग दैट वी आर लर्निंग इज पर्सन परफॉर्म द वर्क यूनिफॉर्मली, ये हमारा अजम्पशन होगा गिवन एनी क्वेश्चन, दिस इज माय अजम्पशन। नाउ बेस्ड ऑन इट, जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर सपोज आई गिव अ वर्क टू अ स्टूडेंट टू कंप्लीट इट इन 5 डेज, अगर मैंने उनको बोला कि 5 दिन में आपको मुझे काम खत्म करके देना, तो उसको एक दिन में कितना काम करना चाहिए, सो ही शुड कंप्लीट हाउ मच अमाउंट ऑफ द वर्क इन 1 डे, इन 1 डे स्टूडेंट शुड कंप्लीट 1/5 ऑफ द वर्क, है ना? अगर वो एक दिन में 1/5 ऑफ द वर्क करेगा तो हर एक दिन 1/5 ऑफ द वर्क खत्म करके ही कैन कंप्लीट द एंटायर वर्क इन 5 डेज। यहां पर ये स्टेटमेंट एक बार रीड करते हैं हम लोग, क्या स्टेटमेंट दिया है कि इफ ए कंप्लीट द वर्क इन 9 डेज देन ए विल कंप्लीट 1/n ऑफ द वर्क इन 1 डे। आप यहां पर ये जो चीज देख रहे हो ना, आई कैन से मेरा 90% ऑफ टाइम और वर्क का प्रॉब्लम इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है। क्या सबको ये चीज समझ रही है कि वो लाइन में क्या लिखा गया, इफ ए कंप्लीट द वर्क इन 9 डेज तो एक दिन में वो कितना काम खत्म करेगा, इट इज 1/n ऑफ द वर्क। Is that statement clear to everyone by using this example? अगर 5 दिन में काम खत्म करना है तो एक दिन में कितना काम करोगे, आप 1/5 of the work करने वाले, right? So this is a basic fundamental and the most important thing I will say, है ना? Because जैसे हम लोग question देखेंगे ना, पता चलेगा कि normally question solve नहीं होगा unless we use this concept, okay? Okay, suppose if I give you a random example. Like suppose if A can complete work in some 10 days, so in 1 day complete what amount of work? Amount of work. Kitna work wo kharch kar dega in 1 day? Can you just answer? It should be 10%. And we'll write as 1/10, right? It is 1/10. Very simple. देखो याद रखना एक चीज की, जब कभी भी आपको n days दिया है, तो it is 1/n of the work in 1 day, है ना? अब आता है interesting part, जहाँ पर मैं इसी concept को उल्टा read करता हूँ। अगर मैं suppose आपको बोलता हूँ, be complete 1/6 of the work in 1 day. So in how many days? B can complete the work. Can you answer this? Yes. So this is the interesting part to know. है ना? जब कभी भी आप रिवर्स में भी कर सकते हो, अगर 1/n of the work in 1 day, याद रखेंगे यहां पर मैंने क्या बोला, 1/n of the work in how many days? तो in 1 day. अगर 1 day है तब उसका reciprocal काम करेगा, ठीक है? तो ये जो concept है हमें बार बार use करना है। Let's see over here a wonderful example and the easy example जिसके ऊपर questions बहुत बार दिखता है। So over here मैंने data के अंदर क्या दिया है कि if my a complete work in n days, तो मैं ना देखो मेरा एक तरीका है लिखने का,
वो तरीके से लिखने में ना चीजें मुझे इजी लगती है, बिकॉज एज आई सेड अर्लियर कि हमें किसी को सोल्यूशन दिखाना नहीं है ना, इट शुड बी देयर विद अस। तो मैं शॉर्ट में ही चीजों को लिखता हूं, आई विल राइट ए, यानी कि ए कंप्लीट द एंटायर वर्क, उसके बाद में वर्क किया वो लिखता हूं, और फिर उसके लिए टाइम कितना लिया ना वो लिख देता हूं। सो ए कंप्लीट वन टाइम्स ऑफ द वर्क इन एन डेज, सिमिलरली आई विल राइट बी कंप्लीट वन टाइम्स ऑफ द वर्क इन एम डेज, डेटा के अंदर ये चीज मुझे दी है। ओके, आफ्टर दिस अगर मैं आपको पूछता हूं कि अगर एक दिन के अंदर काम खत्म करेगा, व्हाट अमाउंट ऑफ द वर्क वुड बी कंप्लीटेड बाय ए इन वन डे, कैन यू आंसर? वेरी गुड, इट इज 1/n ऑफ द वर्क, एंड ओवर हियर इट इज 1/m ऑफ द वर्क। Now there is a one question, देखते हैं question को एक बार वापस से read करेंगे, then A and B together can complete the work in how many days, right? यहाँ पर उन्होंने question mark डाला कि A और B अगर दोनों साथ में काम करेंगे तो किस तरीके से काम खत्म होगा, in how many days? सबसे पहला mistake जो student करता है, उन लोग क्या करता है, number of days को ही add कर देता है। Most of the time I have seen student writing N plus M, which is absolutely wrong answer. बिकॉज अगर दोनों लोग मिल गए देन द अमाउंट ऑफ टाइम टेकन मस्ट बी लेस नाउ, अब कम टाइम के अंदर हम लोग काम खत्म कर देंगे, राइट? ओके, त्रिशाला जी को लग रहा है 1/nm हाफ, ओके, समबडी इज टेलिंग हाफ। देखो राज जी, हाफ आंसर क्यों नहीं होगा, बिकॉज दोनों की एफिशियंसी सेम नहीं है, दोनों की एफिशियंसी सेम नहीं है, इसका हाफ भी नहीं होगा। अभी हम लोग देखते क्या होगा, सपोज एक चीज यहां पर देखेंगे, अब हम लोग जो सीखेंगे वो हो रहा है किस तरीके से, बिकॉज यहां पर हम लोग जो सीखेंगे ना, इट इज अ वे टू सॉल्व द प्रॉब्लम। सो इन वन डे अगर सपोज इफ आई गिव ए एंड बी टू वर्क टुगेदर, अगर दोनों साथ में काम करने का मौका दिया तो कितना काम उन लोग खत्म करेंगे इन वन डे। सो आई नो ए विल कंप्लीट 1/n ऑफ द वर्क एंड बी विल कंप्लीट 1/m। ओके, What I know is मुझे इन दोनों नंबर को सिर्फ ऐड करना है, तो I know how we add the numbers, तो सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई, m ऊपर n यहां पर और ये दोनों एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई, ठीक है? Yes, very good. So it is nothing but n plus m whole divided by n of the work. Okay, now read this very carefully. मैंने क्या किया, मैंने यहां पर डेज को ऐड नहीं किया, मैंने क्या किया, मैंने एक फिक्स डे ले लिया, कितना डे, वन डे। In the one day, what amount of the work would be completed? That is nothing but n plus m divided by n. So, can I get this question answer? In how many days? In dash days, a plus b, yani ki a and b together. Dekho, a plus b, yani ki a and b together can complete work. Can anybody answer? किस तरीके से होगा? ना जी, n m नहीं, क्या करना था हमें, पूरा का पूरा रेसिप्रोकल लेना था। अगर 1/6 अमाउंट ऑफ वर्क वन डे के अंदर होता है, इफ वन डे यू कंप्लीट 1/6 ऑफ द वर्क, देन हम लोग क्या करेंगे ना, इसका पूरा का पूरा रेसिप्रोकल है ना, तो इट इज इन वन अमाउंट ऑफ द वर्क कुड बी डन इन 6 डेज, इट इज एक्चुअली नथिंग बट 6/1 डे। स्क्वायर क्यू खुशबू जी, स्क्वायर क्या करना, सिंपली करना क्या है, मैं बोल रहा हूं आपको यहां पर वन डे के अंदर जो वर्क है आपको उस चीज का रेसिप्रोकल लेना है, रेसिप्रोकल यानी कि उल्टा लिख देना है, जो नीचे है ऊपर, ऊपर है वो नीचे। सो इट इज नथिंग बट वहां पर क्या था, नीचे nm, तो मैंने nm लिख दिया, ऊपर n plus n था, तो मैंने यहां पर लिख दिया। यस, उल्टा लिखना है और कुछ नहीं करना है, राइट? सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन वुड बी nm डिवाइडेड n plus m। ये जो चीजें आपको यहां पर दिख रही है ना, शायद से डिफिकल्ट दिखे, बिकॉज़ यहां पर आपको वेरिएबल्स दिख रहे हैं। इसी क्वेश्चन को थोड़ा हम लोग सिंपली सॉल्व कर सकते हैं बाय यूजिंग नंबर्स। सपोज अगर मैं आपको ये बोलता हूं कि a अलोन कैन कंप्लीट द वर्क इन 2 डेज, b अलोन कैन कंप्लीट द वर्क इन 3 डेज। नाउ आई विल आस्क यू, A plus B can complete the work in how many days?
ए और बी दोनों साथ में. तो सबसे पहला ये चीज को नोट करेंगे, हम लोग सीधा का सीधा ऐड नहीं कर सकते. व्हाट वी कैन डू इज वी कैन ऐड द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन द फिक्स्ड ड्यूरेशन. हाँ हिमांशु जी कुछ क्वेश्चन है? सर ये रेसिप्रोकल वाला पार्ट नहीं समझा. ओके रेसिप्रोकल वाला पार्ट नहीं समझा ना. ओके लेट्स कम ओवर हियर ऑन दिस. आई जस्ट राइट इट ओवर हियर इफ पॉसिबल. सिर्फ रेसिप्रोकल क्या है वो नहीं समझ रहा है? हाँ सर वो रेसिप्रोकल क्यों किया वो नहीं समझा. ओके ओके उसी उसी के लिए तो मैं यहाँ पर आ रहा था. उसी के लिए तो एग्जांपल क्या. अब क्या करेंगे ना एग्जांपल में सेम चीज को ऑब्जर्व करेंगे. ठीक है लेट्स सी दैट एग्जांपल और फिर वापस से नहीं समझा ना तो हिमांशु मैं आपको वापस से पूछता हूँ. क्या हो रहा है ना कि सिंस द वेरिएबल्स आर नॉट सो फेमिलियर टू यू ना इसलिए थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है. बट एक बार मैं आपको नंबर में बताता हूँ देखते हैं. ओके सपोज इफ आई राइट इन वन डे What will happen to A? What amount of the work A will complete in one day? If he complete the entire work in 2 days, in one day, what amount of the work would be completed by A? It is half of the work. Right? Okay, similarly, B, complete the work. What amount of the work would be completed by B in one day? Very good. It is 1/3 of the work. Now, if I said they work together for one day, कि उन्होंने टोटल कितना काम किया. टोटल काम किया हाफ प्लस 1/3. व्हाट इज इट सेम एज अगेन आई विल क्रॉस मल्टीप्लाई 3 यहां पर 2 यहां पर और ये दोनों एक दूसरे के साथ. सो इट इज समथिंग बट 5/6 ऑफ द वर्क. यहां तक समझा सबको 5/6 ऑफ द वर्क. हिमांशु जी यहां तक सही लग रहा है? हाँ सर. ओके सो नाउ व्हाट आई फाउंड इज In one day, my A and B together can complete 5/6 of the work. What we have learned यहाँ पर आगे वाली स्लाइड में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या सीखी थी कि अगर A complete करता है n days में तो एक दिन में वो 1/n करता है. यानी कि आप देखोगे ना यहाँ पर अगर ये 1/n है तो उस चीज का उल्टे पे आपको number of days मिलता है. Important चीज क्या है कि one day वाला duration होना चाहिए. तो अगर उस हिसाब से मैं यहां पर सोचता हूं तो मुझे क्या पता चलेगा कि मुझे पता है कि इन वन डे ही कंप्लीट 6/5 ऑफ द वर्क. सो तो फिर इन हाउ मेनी डे दे विल कंप्लीट द एंटायर वर्क. ए प्लस बी को अगर पूरा काम खत्म कर देना है पूरा काम यानी कि 1 times ऑफ द वर्क. यस कैन एवरीवन सी मुझे क्या करना. ये 5/6 जो था उस चीज को उल्टा लिख देना है. दैट इज नथिंग बट 6/5. हिमांशु जी ये समझा मैंने 5/6 का 6/5 क्यों लिखा? हाँ सर अभी समझा. ओके नाउ इफ यू कैन सी अगर आप सेम तरीके से यहां पे देखेंगे ना तो दिस इज नथिंग बट माय 2+3 2 × 3. अगर इस एग्जांपल में देखोगे तो आपको मिलेगा 5/6 और वो 5/6 का हमने क्या लिख दिया 6/5. ठीक है सर ये हम लोगों ने बस W को मतलब जो वर्क है उसको बस ये किया ना यानी कि 6/5 को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके गए हम लोग. करेक्ट दैट इज व्हाट आई वांटेड टू टेल बट दिस इज पॉसिबल व्हेन वी आर वर्किंग ऑन वन डे. अच्छा ओके जस्ट मेक श्योर सबसे पहले वन डे से कंफर्टेबल हो जाए देन आई विल गो टू द हायर स्टैंडर्ड. जब हम लोग बोल लेंगे कि और भी कोई दिन होगा तो चलेगा. लेकिन यहां पर इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखेंगे यू शुड नॉट एड द नंबर ऑफ डेज. दैट इज अ वेरी वेरी काइंड ऑफ स्टूपिड थिंकिंग राइट. अगर मैं बोलता हूं कि दो अलग अलग बंदे 5-5 दिन में काम कर रहे हैं तो दोनों को साथ में अगर टाइम दूंगा तो लोग 10 दिन में नहीं करेंगे. दे विल कंप्लीट इट इन लेसर टाइम राइट. सो एड नहीं करना है डेज को. आप डेज को एड नहीं कर सकते हो. आप किसको एड कर सकते हो? यू कैन एड द अमाउंट ऑफ वर्क डन और वो भी कब. अमाउंट ऑफ वर्क डन इन द फिक्स्ड ड्यूरेशन. तो सबसे पहला इजी क्वेश्चन क्या होता है कि आप फिक्स्ड ड्यूरेशन में वन डे ले लो बिकॉज वहां से चीजें इजी हो जाती है. ठीक है सो व्हाट आई विल डू इज आई विल गिव यू वन सिंपल क्वेश्चन. एक छोटा सा सिंपल क्वेश्चन देता हूं कि इफ ए कैन कंप्लीट द वर्क इन सपोज 6 days एंड बी कैन कंप्लीट द वर्क इन 4 days इफ दे आर वर्किंग टूगेदर इन हाउ मेनी डेज दे विल कंप्लीट द वर्क अबाउट इट.
आई गिव यू वन टू थिंक और फिर हम दोनों साथ में डिस्कस करें, हम सब लोग साथ में डिस्कस करते हैं, ठीक है? बट दोज हु कैन प्लीज ट्राई टू थिंक, प्रोसेस सोचो क्या होगा। सबसे पहला स्टेप क्या था कि आपको ये सोचना है कि वन डे में क्या हो रहा है ना, इन वन डे क्या प्रोसेस होने वाला है उसके बारे में सोचो। वन यू गेट इन वन डे, फिर सबको ऐड कर दो, है ना, ए प्लस बी को ऐड करो। स्टेप थ्री क्या होगा, रेसिप्रोकल ले लेना, इट इज 12/5, दैट इज सेम एज 2.4, ओके। मल्टीपल स्टूडेंट्स आर गेटिंग दैट आंसर। लेट्स सी कैसे किया होगा, उन्होंने लिखा होगा कि इन वन डे, इन वन डे ए विल कंप्लीट 1/6 ऑफ द वर्क, बी विल कंप्लीट 1/4 ऑफ द वर्क। अगर दोनों को साथ में दे दिया तो 1/6 प्लस 1/4, वापस से वही क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का मेथड, यानी कि वो हो जाएगा 10/24, ठीक है। अब मुझे क्या पता है आंसर क्या होगा, तो आंसर जो होगा वो इस चीज का रेसिप्रोकल हो जाएगा। इसका रेसिप्रोकल क्या होता है, वो होता है 24/10, दैट इज सेम एज 2.4 डेज। इज इट फाइन सबको, ये बेसिक एग्जांपल समझा किस तरीके से हमने किया। यस, ओके, लेट मी गिव यू अ वेरी अनदर एग्जांपल। अब मेरे पास है ए विच कंप्लीट द वर्क इन 5 days, एंड देर इज अ बी हु कंप्लीट द वर्क इन 15 days। नाउ यू मी कि ए प्लस बी कितने टाइम के अंदर कंप्लीट कर देंगे, बट दिस टाइम वी विल नॉट कैलकुलेट एनीथिंग। ये वन डे टू डे की भी जरूरत नहीं है, आप एक पैटर्न को ऑब्जर्व करो। पैटर्न क्या था, आपको ये 20 मिला, 24 इज नथिंग बट 6 × 4, और नीचे 10 कैसे मिला, 6 + 4। तो हमें पता चला यहां पर आंसर कैसे मिलता है, 2 अगर पार्टिसिपेंट है तो आंसर कैसे मिलता है, न्यूमरेटर ऊपर आप दोनों को मल्टीप्लाई करो और नीचे दोनों को ऐड कर दो, राइट? देखो देखो सही से सुनना, हाँ ओके, इट इज 75/20, वेरी गुड, 75 आपने ऐड करके बताते, वेरी गुड। सो दैट इज समथिंग, बट मैं सोच रहा था कि 5 से कैंसिल करूंगा, बट आपने ऐसा किया मुझे नहीं अच्छा लगा। ये इजी नहीं लग रहा, आप और डिफिकल्ट बना रहे हो, ठीक है। 5 × 4 = फिर 15/4, सो इट इज समथिंग बट आई थिंक इट इज 3, एंड दैट इज 3/4, yes I'll tell you Arvind kis tarike se aaya, it is 3.75, okay। ye 2.4 kaise aaya, 2.4 yahan tak sahi tha kya Arvind, ye 24/10 sahi tha Arvind ji, ye 24/10 samjha, yes yes I'll explain it again, yes okay, let me just clear the doubt of Arvind first। jab kabhi bhi aapko decimal mein aisa number dikhta hai jahan par zero hai, sorry डिनोमिनेटर में, अगर आपको नीचे ऐसा नंबर दिखा जहां पर जीरो है तो आपको क्या करना है, डेसिमल रख देना है। जितने जीरो है उतने डिजिट के आगे डेसिमल रखना है। सो यहां पर एक जीरो था तो मैंने 24 लिखा, पीछे से एक नंबर के आगे मैंने डेसिमल रख दिया, राइट? अगर सपोज मेरे पास 123/10 होता तो मैं क्या लिखता, 123, डेसिमल कहां पर रखूंगा, तो एक डिजिट के आगे, yes, is it fine Arvind, ये समझ रहे हैं ये decimal का फंडा। अगर suppose मेरे पास 123/100 होता तो मैं क्या करता, जितने जीरो है उतने digits के आगे, पहले 123 लिख दो, फिर दो जीरो है ना तो दो आगे, पीछे से काउंट करो 1 and 2, ठीक है, that's about it। त्रिशाला जी हम लोग इस क्वेश्चन को और एक क्वेश्चन को देखते हैं, बट त्रिशाला जी यहां पर एक पैटर्न आइडेंटिफाई करना था, है ना। सी ओ हियर, ये मैंने क्या बोला कि ये हमने जो पहला सॉल्यूशन लिखा 6-4 वाला, वहां पर ये 24 और 10 कैसे मिल रहा है, 24 और 10 कैसे मिला है, तो 24 वाज ऑब्टेन्ड बाय 6-4, और ये 6 और 4 कहां पर है, तो यहां पर जो नंबर ऑफ डेज दिए थे वो थे 6 and 4, डिवाइडेड बाय ये 10 कैसे मिल रहा है, तो 6 + 4 करके मिल रहा है। ये पैटर्न आइडेंटिफाई हो गया त्रिशाला जी, yes।
मतलब कि हमें क्या पता चला, अगर दो लोग हैं, अगर इंडिविजुअली काम कर रहे हैं और आपको कंबाइन करना है, तो आपको क्या करना है, जो भी दो उनके नंबर ऑफ डेज है उनको न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करो, डिनोमिनेटर में उनको ऐड करो। अगर सपोज मैं अब आपको क्वेश्चन देता हूं कि मेरे पास ए जो है वो 10 दिन में काम खत्म कर रहा है, बी जो है वो 8 डेज के अंदर काम खत्म कर रहा है, अगर मैंने ए और बी दोनों को साथ में काम करने बोला, तो व्हाट आई शुड राइट इन द न्यूमरेटर? हां जी त्रिशाला जी, व्हाट आई शुड राइट इन द न्यूमरेटर? आंसर जो होगा उसके न्यूमरेटर में क्या लिखूं मैं? वेरी गुड, इट शुड बी 80 डिवाइडेड बाई 80। अब आप इसको कैंसिल करके जो भी नंबर मिलेगा, बट दिस इज गोइंग टू बी द आंसर, राइट? इट इज गोइंग टू बी 4.44, ठीक है? बट इज इट फाइन त्रिशाला, समझ रहा है क्या प्रोसेस हो रहा है हमारा? ओके, बट यहां पर हमने जो भी चीजें सीखी वो बहुत बेसिक एग्जांपल था, जहां पे हमने सिर्फ बोला दो जन अगर को कंबाइन कर दिया जाए तो, राइट? डिफिकल्टी धीरे धीरे बढ़ेंगी। ओके, किसी को पता है कि ये वर्ड का मतलब क्या होता है? LCM, डू यू नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड LCM? लीस्ट कॉमन मल्टीपल। लीस्ट कॉमन मल्टीपल, राइट? दैट इज लोएस्ट कॉमन मल्टीपल और द लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यू कैन से। आई विल गिव यू सम नंबर। लीस्ट कॉमन मल्टीपल का मतलब क्या है कि ये एक ऐसा नंबर है जो गिवन नंबर का कॉमन मल्टीपल है, और उसके साथ साथ और एक प्रॉपर्टी कि वो सबसे छोटा ऐसा नंबर है, ठीक है? सो व्हाट आई डू इज, फॉर एन एग्जांपल, इफ आई गिव यू टू नंबर्स, रैंडमली टू नंबर्स, इफ आई गिव यू 6 and 9, है ना? इफ आई गिव यू 6 and 9, कैन यू टेल मी व्हाट इज एन एलसीएम ऑफ दिस टू नंबर्स? ओके, थोड़ा सोच के बताओ। ओमकार जी, डिवाइजर नहीं चाहिए, हमें मल्टीपल चाहिए। तो ऐसा नंबर बोलो जो 6 के और 9 के दोनों के टेबल में आता हो, मल्टीपल यानी कि टेबल में आता हो, और ऐसे सबसे छोटा नंबर होना चाहिए। यस, वेरी गुड। देखो बहुत सारे नंबर मल्टीपल होते हैं, लेकिन अगर आप देखोगे 18 इज द स्मॉलेस्ट अमोंग इट, है ना? तो क्या तरीका है, मैं 6 का टेबल लिखूंगा, 6 1 6 2 12 3 18, 9 1 9 9 2 18, है ना? तो ये क्या है, दोनों का कॉमन मल्टीपल है, और सबसे पहले यही आया ना, तो ये हो जाएगा कॉमन मल्टीपल, LCM। ओके, लेट मी जस्ट गिव यू सम रैंडम नंबर। सपोज इफ आई आस्क यू व्हाट इज LCM 2 and 3, व्हाट इज द आंसर? हिमांशु जी, आप जो मुझे बता रहे हो दैट इज कॉल्ड एज अ डिवाइजर, मैंने बोला मल्टीपल। 3 आंसर क्यों नहीं है? बिकॉज मुझे क्या चाहिए, मुझे ऐसा नंबर चाहिए जो 6 के टेबल में आता हो। क्या 3 6 के टेबल में आता है? आप है ना डिवाइजर सोच रहे थे, जो डिवाइड करता है वो नंबर सोच रहे हो, करेक्ट? यस, इज इट फाइन? कैन यू सी व्हाट इज द एलसीएम फॉर दिस? आपको मुझे ऐसा नंबर देना होगा जो 2 और 3 दोनों के टेबल में आता और सबसे पहला आता हो, सो दैट इज नथिंग बट 6, करेक्ट? लेट मी जस्ट गिव यू अनदर नंबर। सपोज इफ आई टेल यू LCM of 2 and 8, what is the answer? आशुतोष जी, क्या 8 के टेबल में 2 आता है? नहीं आता है, राइट? अगर आप देखोगे खुशबू जी, 8 1 8 हो गया, और 2 के टेबल में भी तो 8 आता है, तो 8 सबसे छोटा ऐसा नंबर हो गया ना जो दोनों के टेबल में आ रहा है। कैन यू सी दैट? है ना, 8 जो है वो सबसे ऐसा छोटा नंबर हो गया, बिकॉज 8 1 भी है और 2 4 भी है, तो उससे छोटा नंबर कुछ नहीं है, ठीक है? ओके, लेट मी जस्ट गिव यू अनदर नंबर। सपोज इफ आई गिव यू 6 and 15, 6 और 15 का एलसीएम क्या होगा? है ना, वी बी कॉल जीसीडी। हिमांशु जी, आप जो बोले ना उसे हम लोग जीसीडी कहता है, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, ठीक है? बट हियर द आंसर इज 30 इज करेक्ट, बिकॉज 30 इज द स्मॉलेस्ट नंबर व्हिच इज अ मल्टीपल ऑफ वो। नाउ वन क्वेश्चन माइट बी अराइज कि सर अभी तो हम लोग टाइम और वर्क कर रहे थे, सडनली एलसीएम कहां से आ गया? रीजन बहुत सिंपल है, हमने एक कॉन्सेप्ट सीखा कि अगर आपको टाइम और वर्क के प्रॉब्लम करना है, तो हमें पता चला कि टाइम और वर्क के प्रॉब्लम के लिए एक फिक्स्ड टाइम ड्यूरेशन के लिए हम लोग काम करते हैं,
राइट, वो फिक्स टाइम ड्यूरेशन जो होता है उसके लिए हमें एलसीएम की रिक्वायरमेंट होगी, राइट। सो यहां पर हम लोग क्या करते हैं ना कि इजी तरीका सीखते हैं एलसीएम को निकालने का। व्हाट इज अ वे टू कैलकुलेट एलसीएम ऑफ सच बिग नंबर, देखो मैंने यहां पर चार चार नंबर दे दिए, तो इनका एलसीएम निकालने का तरीका क्या होता है, देयर इज अ सिंपल वे। क्या करना है, ऐसे एक लाइन लगा दो 18, 24, 60, 150, जितने भी नंबर है सबको एक के बाद एक लिख दो। फिर आप सबको प्राइम नंबर्स पता है, आपको सबसे छोटा प्राइम नंबर लेना है जो हर किसी को डिवाइड करता हो, एटलीस्ट एक को तो करना है, जैसे कि 2 जो है वो हर किसी को डिवाइड कर रहा है, राइट। सो मैं क्या करूंगा, 2 इज अ प्राइम नंबर, कोई भी एक प्राइम नंबर से शुरू करो जो डिवाइड करता हो, प्राइम नंबर से शुरू करना है, राइट। यू शुड टेक द प्राइम नंबर्स, मैंने 2 ले लिया, अब मैं डिवाइड करने के बाद आंसर क्या आएगा, अगर 2 18 तो आंसर आएगा 9, यहां पर आंसर आएगा 12, मैंने 2 से डिवाइड कर रहा हूं, हर एक नंबर को 2 से डिवाइड करके जो आंसर बचा हो मैं यहां पे लिख रहा हूं, ओके। अब नेक्स्ट लाइन के अंदर हम लोग देखेंगे क्या कोई ऐसा नंबर है जो 2 से डिविजिबल है, कैन यू सी एटलीस्ट वन नंबर वो हियर इज डिविजिबल बाय 2। हमारे पास जो चार नए नंबर मिले ना उसमें से कोई नंबर है जो 2 से डिवाइड होता है, यस 12 होता है ना, तो जब तक 2 चलता है तब तक चलाने का। अब यहां पर देखोगे वेरी गुड 12 एंड 30, बट 9 जो है वो 2 से डिविजिबल नहीं है, तो जो नहीं है उसको एज इट इज लिखो, जो डिवाइड होता है परफेक्टली उसको लिख दो। यहां पे क्या हो जाएगा, ये 6 हो जाएगा और ये 3 हो जाएगा। अभी भी कोई ऐसा नंबर है जो 2 से डिविजिबल है, यस वो हियर देयर वी हैव 6, तो वापस डिवाइड करूंगा, जो नंबर होते हैं उसको करो, जो नहीं हो रहा है उसको एज इट इज। 9 नहीं होता है, 3 हो गया, ये 15 हो गया, और ये भी 2 से डिवाइड नहीं होता था, एज इट इज। अब कोई भी नंबर नहीं है तो नेक्स्ट नंबर मुझे क्या लेना चाहिए, आई विल टेक 3, राइट, आई विल टेक 3। अब 3 से हर किसी को डिवाइड करूंगा, सो 3 से डिवाइड किया तो जाएगा, 3 को डिवाइड किया तो 1 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, और ये Can I take 3 again? Because we want to find out prime decomposition. है ना? अगर आप प्राइम से चलोगे ना तो कॉन्सेप्ट बहुत इजीली चलेगा, है ना? अगर आपने कोई रैंडम नंबर लिया ना तो ये फॉर्मूला, ये ट्रिक काम नहीं करने वाला, है ना? This is called as a method of calculating LCM by using prime decomposition. Okay, I can take 3 because 3 एक बार है तो ये 1. देखो 1 को 3 से डिवाइड नहीं कर सकता, as it is. 5 भी डिवाइड नहीं होता है तो एज इट इज 25। कैन यू गेस व्हाट शुड बी द नेक्स्ट नंबर, वी कैन टेक 5, यू कैन टेक, सोनाली जी आप किसी भी ऑर्डर में लोगे ना तो चलेगा, यू शुड हैव टेकन 5, है ना, बट आई ऑलवेज प्रिफर कि एक ऑर्डर में लेने से चीजें इजी लगेगी। अब देखो अब मैंने 5 लिया तो ये तो 1 का 1, 1 का 1, ये 5 को डिवाइड किया तो ये 1 हो जाएगा, ये 25 को डिवाइड किया तो 5 हो जाएगा। अब लास्ट में और एक बार में 5 ले सकता हूं, सो होगा क्या, अब हर एक चीज 1 हो गया, नाउ एवरीथिंग इज 1। ये जो प्रोसेस है वो तब खत्म होता है जब आपको सारे एंड 1 मिल जाए, जैसे आपको सब एंड में 1 मिल जाता है तब आपको क्या करना है, आपका जो एलसीएम है दैट इज सेम एज जो यहां पर आपके पास जो नंबर मिले ना उनको एक बार मल्टीप्लाई कर दो, आपको आपका आंसर मिल गया 2 into 2 into 2 into 3 into 3 into 5 into 5, ठीक है। अब क्या करेंगे एट द एंड, अब सबको मल्टीप्लाई करना है। देखो जब कभी भी आप मल्टीप्लाई करें ना, ट्राई टू सी द डेटा वंस, द इजीएस्ट भी ये 5 2 10 हो गया, ये 5 2 10 होगा, यानी कि टोटल वो तो मुझे 10 into 10 दे दिया, करेक्ट, ये कितना हो जाएगा 3 6 6 18, सो द आंसर इज गोइंग टू बी 1800. This is nothing but LCM of this 4 numbers. Okay. What I'll do is I'll just let you give you some time to practice this. If the number is 27 and the next number is suppose 33. 33 भी बहुत बड़ा हो जाएगा ना, थोड़ा छोटा नंबर लेता है, we may take 15,
एंड द लास्ट नंबर इज 10. गिव मी द एलसीएम ऑफ दिस थ्री नंबर. सेम प्रोसेस लगाना है आपको, 27, 15 एंड 10. Try to find out LCM of this three numbers. Same process लगा, है ना? मतलब कि वापस है, अब तीन ही नंबर है. ऐसे शुरू करेंगे 27, 15 और 10. सबसे छोटा प्राइम जो किसी एक को भी डिवाइड करेगा तो लेने. Yes, we should start with the two because यहाँ से two possible है ना. अगर two किसी को भी नहीं डिवाइड करता तो two से स्टार्ट मत करना, because two किसी एक नंबर को कर रहा है तो two से स्टार्ट करो. So it is 27, 15 एंड 5. नेक्स्ट नंबर क्या लेने वाले हो आप लोग? ओके, देखो यहां पर है ना 5 लेते हैं, तो 5 27 को तो डिवाइड नहीं कर रहा, बट यस करेक्ट, बट इन दोनों को तो कर रहा है ना. सो ये कितना आ जाएगा, 3 एंड 1, राइट? नाउ आई कैन टेक 3. सो आई जस्ट वांटेड टू मेक श्योर कि ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन प्राइम नंबर लेना इंपॉर्टेंट है, ठीक है? तो अगर मैंने 3 से डिवाइड किया, 9 हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा और ये भी 1 है. फिर ये जो है 3, तो वो 3 दो बार आएगा. सो द आंसर इज द नंबर 2 × 3 × 3 × 3 × 5. सो द आंसर इज गोइंग टू बी 270. इज इट फाइन एवरीवन? सबको समझा कि ये एलसीएम किस तरीके से निकला? The least common multiple, right? This is the same thing that I have pasted, but it's fine. Let's see the first and the most easy type of question that could be asked. Type 1 question is efficiency of 2 or the more worker is given separately. You have to combine that efficiency. आपको उन चीजों को combine करना है. For an example, यहाँ पर देखते हैं. Rima can complete the piece of work in 12 days. Seema can complete in 18 days. If they both work together, in how many days they will complete the work? ठीक है? सबसे पहला चीज़, मैं आपको ज़्यादा बातें नहीं करता, but मैं लिखता हूँ, Rima can complete in 12 days. Seema can complete in 18 days. Can you see together? यानी कि R plus S पूछा है उन्होंने. Numerator में क्या लिखूँ? Denominator में क्या लिखूँ? फटाफट से बता दो ना. What I should write in the numerator? Yes, we should multiply the number. It is 18 × 12, and in the denominator we should add the numbers. Yes. So, देखो मैं क्या करता ना, मैं जानबूझ के उनको multiply, because मुझे पता है कि I have to cancel them. मेरे पास और कोई नहीं, मुझे उनको cancel करना ही है. So मैं उसको as it is ही रखता हूँ. अब यहां पर मैं क्या करूंगा ना, उसको थोड़ा सोच समझ के मैं करूंगा. मैं यहां ना 3 का टेबल बनाऊंगा, बिकॉज नीचे मुझे 10 मिलेगा. 3 10s are, and this is nothing but 3 4s are. So the answer is nothing but 18 × 4/10. अब 18 × 4 करेंगे, सो हो जाएगा 6 × 6 = 2 एंड कैरी 1. सो इट इज 22/10, है ना? मैंने जानबूझ के नीचे 10 क्यों रखा? माय कैलकुलेशन इजी. इज इट फाइन? ऑप्शन बी इज द करेक्ट चॉइस. सबको समझा द वे टू सॉल्व कि अगर दो का दिया है तो कंबाइन का कैसे करना. और एक चीज नोट करो, एक 12 में कर रहा है, दूसरा 18 में कर रहा है, तो दोनों साथ में आएगा, तो टाइम देखो कितना कम लग रहा है, ठीक है? द टाइम इज लेस. और ऐसा भी नहीं है कि हाफ हो रहा है, वैसा कुछ नहीं हो रहा है. वो डिपेंड करता है कि कितना टाइम उन लोग ले रहे हैं. तो सीधा का सीधा हमारे पास जो ट्रिक है उसको अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा. बट और एक चीज का याद रखो, ये जो हमने ट्रिक सीखा है वो काम कर रहा है किसके लिए? अगर दो वर्कर को कंबाइन करता है तो. अगर सपोज दो से ज्यादा वर्कर है तो क्या करेंगे? उस टाइम पे हमें हमारे कॉन्सेप्ट को यूज करना पड़ेगा. लेट्स सी हियर दूसरा क्वेश्चन, जहां पर तीन लोग हैं. A can complete the work in 3 days, B can complete in 5 days, C can complete in 10 days. In how many days they can complete the work together? What do you think about this? है ना?
कैसे मुझे शुरू करना चाहिए ऐसे प्रॉब्लम को? हमें पता है कि आंसर सीधा का सीधा नंबर ऑफ डेज को आप ऐड नहीं कर सकते हो. हम लोग क्या ऐड कर सकते हैं? तो वी कैन ऐड द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन द फिक्स टाइम ड्यूरेशन, है ना. व्हाट वी कैन डू इज वी कैन डू द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन द फिक्स टाइम ड्यूरेशन, उसको ऐड कर सकते हैं. तो मैं क्या सोचता हूँ, सोचता हूँ कि एक दिन में क्या हो रहा है. वेरी गुड, राज जी ने सही सोचा. तो राज हैज अ गुड थॉट प्रोसेस ओवर हियर, राइट. सो इन वन डे क्या होगा उसको सोचता है. What can I say? In one day, he will complete what amount of work? Yes. Okay. हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पर एक form इसको solve करेंगे and slowly we will derive similar pattern. It is 1/3 of the work. B will complete what amount of the work? So it is 1/5 of the work. Similarly, C will complete 1/10 of the work. अब मैंने क्या किया, मैंने तीनों को साथ में काम करने दिया. So total amount of work done is nothing but 1/3 plus 1/5 plus 1/10. ठीक है. अब इन तीनों चीजों को हमें ऐड करना है. How we add the fractions? Fraction को ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें तीनों के डिनोमिनेटर में सेम चीज लानी पड़ेगी, है ना. टू गेट द सेम नंबर द इजीएस्ट वे, सबसे इजी तरीका क्या है कि जो बाकी दो नंबर है ना वो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते. एक 3 है तो दूसरा 2 to 10 जो बचा है वो यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे नीचे बैलेंस करने के लिए, ऊपर भी वही चीज मल्टीप्लाई कर दो. ठीक है, ये 5 है, दूसरे दो जो नंबर बचा है वो हम लोग नीचे मल्टीप्लाई कर दो. तो 3 into 10 तो बैलेंस करने के लिए आपको ऊपर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. सो इट इज अगेन 3 into 10. यहां पर 10 है, बाकी बचे हुए नंबर क्या है, तो इट इज बट 3 into 5. तो ऊपर क्या आएगा, ऊपर भी आएगा 3 into 5. यस दीपक, दीपक वी कैन थिंक अबाउट एलसीएम आल्सो. एलसीएम इज अ गुड वे, बिकॉज मैं यहां पर एलसीएम को क्यों नहीं जा रहा हूं, बिकॉज मुझे यहां पर एक पैटर्न डिराइव करना. अब क्या होगा, मुझे पता चला आंसर क्या रहा है, 5 into 10 डिवाइडेड बाई 3 into 5 into 10. ठीक है, मैं कैंसिल नहीं करूंगा, मैं जानबूझ के ये सारी चीजें लिख रहा हूं बिकॉज मुझे यहां पर एक पैटर्न देना है. जैसे हमने आगे सीखा ना, क्या करते थे कि ऊपर मल्टीप्लाई नीचे एड कर दो, राइट. ऐसी चीज पैटर्न सीखी ना, तो यहां पर भी सिमिलर चीज सीखनी हमें. सो इट इज 3 into 5 डिवाइडेड बाई 3 into 5 into 10. बिकॉज तीनों के डिनोमिनेटर सेम है तो मैं क्या करता हूँ, डिनोमिनेटर को साथ में लिख दूंगा 3 into 5 into 10. न्यूमरेटर में क्या, 5 into 10 प्लस 3 into 10 प्लस 3 into 5. नो, वी कैन मेक, ओमकार जी वही चीज किया ना, हमने तीनों के डिनोमिनेटर को इक्वल बताया ना, मैंने तीनों के डिनोमिनेटर को सेम चीज बताई. देखो आप एलसीएम सोच रहे हो तो यस परफेक्ट वे, एक्चुअल में इसको एलसीएम से ही करना चाहिए, बट मैंने एलसीएम से क्यों नहीं किया, बिकॉज यहाँ पे हमने एक पैटर्न आइडेंटिफाई करवाया. तो नेक्स्ट टाइम जब भी आपको दिखेगा ना, आप डायरेक्टली वो रूल लगा देना. अब मेरा जो रिक्वायर्ड आंसर है वो क्या होने वाला है ना, दिस इज नथिंग बट इज दिस माई आंसर, क्या ये मेरा आंसर है? मेरा आंसर ये नहीं है, मेरा आंसर इसका रेसिप्रोकल होगा. Because this is nothing but the amount of work done in one day, right? ये क्या है मेरा amount of work done, तो मैं इसका reciprocal ले लूँगा, तो वो होगा 3 into 5 into 10 divided by 5 into 10 plus 3 into 10 plus 3 into 5. So this is nothing but my answer. और इसको simplify करोगे, अगर आप इसको multiply करोगे तो क्या होगा, 3 into 5 into 10 डिवाइडेड बाई, देखो ये हो गया 50, ये हो गया 30 और ये हो गया 15. 50 प्लस 30 80, 80 प्लस 50 95. ठीक है, अब ये जो 95 है वो 5 से तो कैंसिल होने ही वाला है. अच्छा ऊपर 1, इज देयर एनी मिस्टेक दैट यू सी? नहीं, 1.5 कैसे हो रहा है सर, हम लोगों ने ये करके उसको 1/10 से. ओके लेट मी जस्ट, ठीक है
हिमांशु ने क्या किया सर, हम लोगों ने पहले 1/3 करके उसके बाद आंसर को 1/10 के साथ ऐड नहीं कर सकते हैं, के साथ ऐड नहीं कर सकते हैं। व्हाट ही इज ट्राइंग टू टेल, कैन यू जस्ट टर्न ऑन योर ऑडियो एंड लेट मी नो। सर मैं कह रहा हूँ कि हम लोग पहले 1/3 प्लस 1/5 करने के बाद उसका जो आंसर आएगा उसको 1/10 के साथ ऐड नहीं कर सकते क्या, वो रॉन्ग रहेगा क्या? कर सकते हैं हिमांशु जी, कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। द ओनली रीजन आई एम डूइंग सो मच लेंथी पार्ट इज बिकॉज इसके बाद मैं आपको सीधा एक पैटर्न देने वाला हूँ। आपने क्या किया यहाँ पर, आपने उसको 8/15 लिखा प्लस इसको 1/10 करना है। अब इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, वापस से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, 80 + 15 / 150, जो सेम चीज आपको मुझे भी मिली वही चीज मिली। हाँ सर करेक्ट, यहाँ पर भी मुझे सेम चीज मिल रही है इफ यू ऑब्जर्व वेरी केयरफुल, है ना। यहाँ पर आप इसके बाद क्या करोगे, ये आपका आंसर है 95/150 और आंसर कैसे मिलेगा तो इस चीज का रेशियो कर लेंगे, तो इट इज 150/95 जो चीज भी यहाँ पे मिल रही है ना। बट मैं जानबूझ के इतना ज्यादा क्यों कर रहा था, बिकॉज आई वॉन्टेड टू गेट द पैटर्न। अब आप देखिए आंसर जो है वो कैसे मिला है, गिवन जो तीन नंबर थे उनके पैटर्न में मिला है, है ना। उन्होंने नंबर क्या दिए थे, 3, 5, 10, है ना। 3, 5, 10 क्या है, ABC के करस्पॉन्डिंग है। तो मुझे क्या किया है मैंने, वहां पर आंसर जो था मुझे मिला था A × B × C किया मैंने, डिवाइड बाय मैंने क्या किया 5, 10, यानी कि इट इज नथिंग बट BC प्लस फिर AC प्लस इट इज AB। मतलब कि मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि अगर आपके पास तीन लोग हैं तो डायरेक्टली आपको आंसर कैसे मिलेगा, गिवन तीन को मल्टीप्लाई करो फिर दो दो की पैर बनाओ, ए का बी के साथ, ए का सी के साथ और बी का सी के साथ, तीनों को पैर बना के मल्टीप्लाई करो और ऐड कर दो डिनोमिनेटर में, ठीक है। द आंसर इज क्लोज टू 1.5, दैट इज फॉर श्योर, द करेक्ट आंसर इज 1.5, राइट। But what we are learning over here is a trick. What is a trick when three people are beginner? अगर आपको combine करना है तो आप क्या कर देना कि आप उनको multiply करो और denominator में इस pattern में करो। For an example, suppose इसी question को मैं change कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे आप 4, 6 और 12 कर दिया। Can you tell me the answer now? मुझे सिर्फ formula में way में लिख के बता दो, है ना। Calculation तो ठीक है बट फॉर्मूला वे में लिख के बता दो कि क्या होगा। डोंट गो फॉर सॉल्विंग दोज थिंग्स, सीधा का सीधा आपके पास अब ये जो फॉर्मूला है उसको लगा देना। Okay, the correct answer is going to be 2 days. According to Yogis, it should be 2 days. But what must be done? So, आपको करना है 4 × 6 × 12 / 4 × 6. पहले मैंने 4 को 6 के साथ लिया, 4 को 12 के साथ लिया, फिर 6 को भी 12 के साथ ले लूंगा, है ना। You just have to simplify this. इसी तरीके से आपको सीधा आंसर मिलेगा। You don't have to think about all the process. Once we understand how it is coming, सीधा का सीधा हम लोग लिख सकते हैं, right? Everyone getting how this formula derived और किस तरीके से करना है? Whenever possible, I always try to link a trick because क्या होता है हम लोग इतना सारा ट्रिक सीखते हैं कि फिर वो भूल जाते हैं कि कौन से प्रॉब्लम को कैसे करना है। So this is a way to remember. एक बार उसको derive करके देख लो, फिर चीजें easy लगने लगेंगी। ये प्रॉब्लम समझा सबको कि किस तरीके से हम लोग ने ये आंसर लिखा है एंड में। यस, 4 लोगों के लिए भी सेम फॉर्मूला लग सकता है बट इट इज वेरी रेयर सिचुएशन इन द एग्जाम जहां पे ये पूछा जाता है। वहां पर आप क्या करोगे, वहां पर आप 4 नंबर्स को मल्टीप्लाई करोगे फिर 3-3 का पैर बनाओगे। दैट इज अ वेरी लेंथी थिंग जो कंपिटेटिव एग्जाम में क्यों नहीं पूछते, बिकॉज उसको कैलकुलेट करने को लंबा टाइम लगता है। फोर लोगों के लिए फिर पैटर्न बदल जाएगा नीचे, है ना। फिर आपको ABC इस तरीके से 3-3 लेना करेगा।
ओके आई कैन एक्सप्लेन द डिनोमिनेटर यस व्हाई नॉट ओके यहां पर अगर आप देखोगे डिनोमिनेटर में क्या दिया है आपको इफ यू ऑब्जर्व दैट पर हमारे पास तीन लोग थे ना आई हैड ए बी एंड सी डिनोमिनेटर में हमें करना क्या है यहां पर इन तीन में से दो दो का ग्रुप बनाना है तो क्या करेंगे ना दो दो का ग्रुप कैसे बनेगा तो ए को बी के साथ रख दो ए को सी के साथ रख दो फिर ये दो ग्रुप के बाद एक चीज बची है कि भाई बी सी के साथ नहीं आया यू मेक ऑल द कॉम्बिनेशन यहां पे कॉम्बिनेशन हो रहा है हिमांशु जी हम लोग परमिटेशन के अंदर ऑर्डर इंपॉर्टेंट होता है ये कॉम्बिनेशन है क्या करना है आपको ऐसे ग्रुप बनाना है और फिर वो ग्रुप के एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर देना है जैसे कि आप देखोगे ना मैंने वही किया मैंने ए को मैंने सोचा नहीं कि ये फॉर्मूला क्या है मैंने ये सोचा कि हर किसी को दूसरे एक के साथ लेना है तो मैंने फोर को सिक्स के साथ ले लिया है ना यानी कि मैंने ए को बी के साथ ले लिया फिर फोर को ट्वेल्व के साथ ले लिया फिर कौन दो एक दूसरे के साथ नहीं आए थे तो सिक्स और ट्वेल्व नहीं आए थे ना तो उनको ले लिया उनका मल्टीप्लाई करो और फिर जो तीनों ग्रुप है उनको ऐड कर देना डिनोमिनेटर में इज इट फाइन मयूर जी ओके ओके लेट्स सी अनदर क्वेश्चन यहां पर यू हैव टू फाइंड रिक्वायर्ड टू कंप्लीट द वर्क बाय वन ऑफ द वर्कर अगर टोटल का इंफॉर्मेशन दिया है और आइदर अलोन और टुगेदर वर्कर के बारे में बताया और उस तरीके से आपको कॉम्बिनेशन के करना है ना सेकेंड टाइप ऑफ अ प्रॉब्लम यहां पर आपको किसी एक बंदे के बारे में बताना पड़ेगा जहां पर ग्रुप के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दिया है यहां पर क्या दिया है कि टू पेंटर पी वन एंड पी टू पेंट द बंगलो इन थ्री डेज पी वन कैन अलोन डू दैट वर्क इन 12 डेज Then in how many days P2 alone will complete the same work? है ना? इसके आगे वाला problem क्या था? कि individual दिया था, combine पूछा था. यहाँ पर combine दे दिया, individual का half information दिया है, half आपसे पूछा. Second type of a problem that could be asked. ठीक है? तो यहाँ पर हम लोग क्या करता है? यहाँ पर same कुछ logic लगाने की कोशिश करता है. Suppose if I tell you, यहाँ पर उन्होंने क्या दिया? P1 complete the work in 12 days. P2 को मुझे पता नहीं है ना सपोज P2 कंप्लीट द वर्क नेक्स्ट डे अब ये जो P1 प्लस P2 है उन्होंने मुझे दे दिया है कि दैट कंप्लीट द वर्क इन थ्री डेज कैन यू टेल मी ये थ्री डेज कैसे आता है ट्रिक के हिसाब से क्या होता है न्यूमरेटर में क्या लिखते हैं और डिनोमिनेटर में क्या लिखते हैं जब दो लोग होते हैं तो न्यूमरेटर में मुझे क्या लिखना चाहिए एक का 12 दिया है और दूसरा जो नहीं दिया था उसको हमने x ले लिया राइट तो हाउ आई कैन गेट दैट x यस आई शुड राइट 12x डिवाइडेड बाय 12 प्लस x है ना तो अब मुझे इसको सॉल्व करना है 12x डिवाइडेड बाय 12 प्लस x दैट इज 3 सो 12x इक्वल टू यहां पर जो चीज डिवाइड कर रही है सामने के साथ मल्टीप्लाई करेगी सो इट इज 3 टाइम्स 12 plus x. So it is 12x equal to 36. क्या करेंगे ये 3 जो है दोनों को डिस्ट्रीब्यूट 12 को मिला और x को बुरा ना लगे इसलिए उसको भी ठीक है नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या आने वाला है सब चीजों को एक साथ लेके जाना सो यहां पर 12x minus 3 वहां पे प्लस में था तो यहां पे माइनस यस द करेक्ट आंसर आई कैन सी इन द चेक बॉक्स So 12 minus 3 is nothing but 9x equal to 36. Can you see what is the value of x now? X must be 4 days. Is it fine? सबको समझा ये solution किस तरीके से था और हमारे आगे जो problem था उसका ये reverse part. Please see the solution on the screen एक बार read करेंगे अगर नहीं समझता तो please पूछो पहला Just go through it. If you have any doubt, please ask. And if you are okay with the solution, agar cheez samajh rahi hai, to please write yes in the chat box. Okay.
बिकॉज दिस इज द ओनली वे आई कैन नो कि आपको समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है. अगर सामने बैठा है ना स्टूडेंट तो समझता है फेस से कि हाँ नहीं समझा या फिर इंटरेस्ट नहीं हो रहा है. ठीक है ओके ओके अंडरस्टूड. And if even a single student is unable to get it, I'll explain it again. So don't worry about it. Okay. That's fine. Sir. Yes, sir. जी बोलिए ना. Sir, एक दिन के लिए formula is n plus m the whole upon n into m. और सारे दिनों के लिए formula है nm the whole upon n plus m. Okay. The formula that you are telling, you have to specify it. He, what I used to say is, if you are talking about in one day, the amount of work done is n plus m divided by nm of the work. आप ये जो formula के लिए, अब क्या करोगे तो क्या होगा? One amount of the work has to be done, यानी कि एक बार अगर काम खत्म करना है तो उस चीज का reciprocal यहाँ पे आएगा. If you want to complete the work one time, the formula is n into m divided by n plus m. ठीक है मतलब कि आपको अगर in one day amount of work चाहिए तो ये है, लेकिन अगर in how many days the work is completed तो आपको इस तरीके से यूज करना. अच्छा one day is it fine is equal to हाँ sir okay let's go for the next question. See this question very carefully. बहुत interesting problem ये. Read it first. Now the things are getting difficult. है ना अब क्या होगा कि अब उन्होंने मुझे क्या दिया ए बी साथ में 6 दिन में खत्म करेंगे, बी एंड सी साथ में 10 दिन में खत्म करेंगे, ए बी सी साथ में 4 दिन में खत्म करेंगे और मुझे ढूंढना है कि ए एंड सी टुगेदर विल कंप्लीट इन हाउ मेनी डेज. राइट सो अब तक हम लोग ने जो सीख रहे थे ना वो बहुत इजी तरीके से हो जा रहा था, बट यहां पर हमें कॉन्सेप्ट ऑफ एलसीएम यूज करना पड़ेगा. राइट तो सबसे पहला जो डेटा दिया हूं मैं लिख देता हूं कि मुझे क्वेश्चन के अंदर ए प्लस बी यानी कि रात में 6 दिन में काम खत्म करेंगे, बी सी विल कंप्लीट द वर्क इन 10 डेज एंड ए बी सी अगर सबने साथ में काम किया तो कितने दिन में खत्म कर रहे हैं? इन 4 डेज. यहां पर रेसिप्रोकल लेके इन वन डे क्या हो रहा है वो सोचना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा. क्यों? बिकॉज जब फ्रैक्शन आता है तब कैलकुलेशन डिफिकल्ट होता है. टू अवॉइड दिस फ्रैक्शन व्हाट वी विल लर्न इज वी विल लर्न द कॉन्सेप्ट ऑफ एलसीएम वे टू सॉल्व टाइम एंड वर्क प्रॉब्लम. सबसे पहला स्टेप होता है गिवन जो डेज है उसका एलसीएम निकाल दो. 6, 10 and 4. What is the LCM of this 3 number? Please calculate. Six, ten, and four. Okay. The 60 is nothing but the least common multiple. Very good. It is 2, 2, 2, 5, 2. That's 120 आ रहा है. But I can see 60 सबके table में आता है. Right? Yes, anybody else getting the answer 60? Okay. Yes, the 60 is the correct answer. Now, what we see is, yes, 60 special kyun hai? Because when you see LCM, hame kya pata hai? I can add the amount of work done if there is a fixed duration. Agar duration fix hai, toh main amount of work done ko add kar sakta hu. Wahi hum log kar rahe the. In one day tha, fixed duration tha, toh amount of work done ko add kar rahe the. यहां पर अब मैं यहां पर जो एलसीएम नंबर था ना वो ले लूंगा. इन 60 डेज क्या होगा मैं देखना चाहता हूं. इन 60 डेज अगर सपोज ए और बी को मैंने 60 दिन दे दिए सो दे विल कंप्लीट हाउ मच ऑफ द वर्क. 6 दिन के अंदर उन लोग एक बार काम खत्म करते हैं तो उनको 60 दिन दे दिए तो कितना अमाउंट ऑफ कितनी बार उन लोग काम खत्म करेंगे? Can you think? They must complete the work 10 times. क्यों ऐसा?
बिकॉज हमें कैसे पता चलेगा, तो अमाउंट ऑफ वर्क डन, उन लोग 60 दिन मैंने दिए, वो 60 दिन के अंदर उनको मुझे 6 डेज के अंदर एक बार खत्म करें तो डिवाइड कर दो बस। सिमिलरली कैन यू टेल मी बी प्लस सी कितने बार काम खत्म करेंगे? उन लोग 10 डेज के अंदर एक बार काम खत्म करता है, राइट? ओ हियर आई नो 10 डेज के अंदर एक बार, मैंने उनको 60 डेज दे दिए, इट शुड बी 6 टाइम्स दे विल कंप्लीट द वर्क। सिमिलरली अगर सपोज मैंने तीनों को दे दिया ए प्लस बी प्लस सी, तीनों को 60 डेज दे दिया, आंसर क्या आएगा? ओ हियर आंसर कैसे मिला होगा, इट इज 60/10, राइट? ओके, यहां पर आंसर कैसे मिलेगा आपको, ए पी सी तीनों को अगर साथ में दे दिया तो कितने टाइम उन लोग वर्क कंप्लीट कर सकते हैं? इट शुड बी 60/4, दैट इज समथिंग बट 15 टाइम्स दे कैन कंप्लीट द वर्क टुगेदर, दैट इज समथिंग बट 60/4। नाउ व्हाट आई हैव डन, मैं अगर सपोज ये सोचता हूं कि यहां पर हम लोग ये वर्क को एड और सब्ट्रैक्ट कब कर सकते हैं, जब फिक्स ड्यूरेशन है। अगर सपोज मैं क्या करता हूं, यहां पर मुझे क्या चाहिए डेटा के अंदर, मुझे सिर्फ ए प्लस सी के लिए चाहिए, राइट? आई वॉन्ट ए प्लस सी के लिए। तो सबसे पहला मैं ये सोचता हूं कि सपोज मैंने पहले दो ग्रुप को काम करने भेज दिया, तो उन लोग टोटल कितना हो जाएगा, ए एक बार है, बी दो बार है, है ना? यहां पर देखो ए एक बार था, बी दो बार था, तो आई एम राइटिंग टू बी, और सी एक बार है। ये लोग दोनों को कंबाइन कर दिया, दे विल कंप्लीट द वर्क 10 + 6 = 16। देखो एक चीज को याद रखो, यहां पर मैं अमाउंट ऑफ वर्क डन को क्यों ऐड कर सकता हूं, बिकॉज मैंने फिक्स ड्यूरेशन में बात कर रहा हूं, अदरवाइज ऐसा नहीं होता है, ठीक है? वी कैन ऐड अमाउंट ऑफ वर्क इफ द ड्यूरेशन इज फिक्स। अब उसके साथ साथ अगर इसमें से मैंने ए बी सी के बारे में सोचा, तो मुझे पता है ए बी सी अगर उनके बारे में सोचूंगा तो दे विल 15 टाइम्स ऑफ द वर्क। अगर आप इसको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, व्हाट इज लेफ्ट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, यस इफ यू सी यहां पर ए ए कैंसिल, ये 2b में से एक बार b चला गया तो सिंगल विल लेफ्ट, यहां पर सी सी दोनों कैंसिल हो जाएगा सब्ट्रैक्ट करने पर, सिर्फ बी बचेगा। व्हाट इज लेफ्ट ऑन द दिस साइड, वो हियर बी की वैल्यू क्या मिली आपको, 1। सो इट इज यहां पर, इसका मतलब क्या हुआ ये कैलकुलेशन की बात, मुझे पता चला अभी भी हम लोग कहां पे बात कर रहे हैं, इन 60 डेज बी विल कंप्लीट द वर्क 1 टाइम, राइट? सो इन 60 डे बी कंप्लीट द वर्क 1 टाइम। अब यहां पर आप देखो, मुझे पता है कि ए प्लस बी प्लस सी 15 टाइम काम करते हैं 60 दिन के अंदर, उसमें से बी ने कितना काम किया है 1 टाइम। सो कैन यू टेल मी ए प्लस सी कितना काम करेंगे इन 60 डेज? थोड़ा सोच के सिर्फ ए प्लस सी चाहिए, है ना? यू सी दिस डेटा, ए प्लस बी 15 टाइम्स कंप्लीट करते हैं, उसमें से 1 टाइम बी ने किया है, तो ए और सी ने कितना किया है? डिवाइड क्यों कर रहे हो? सिर्फ 14 टाइम्स, मैंने सिर्फ किया कि 14 टाइम। आप मुझे आंसर बोल रहे हो शायद से, है ना? आप मुझे आंसर बोल रहे हो, मैंने सबसे पहले ये पूछा यार, इतना जंप मत करो मेरे लिए, है ना? ओ हियर इट इज 14, राइट? सो व्हाट आई अंडरस्टूड इज 60 डेज के अंदर उन लोग इतना काम करते हैं, बट मुझे क्या चाहिए, मुझे तो सिर्फ 1 टाइम करवाना है उनसे, तो 1 टाइम काम करवाने के लिए 14 का 1 हो गया, तो मैंने उसको 14 से सिर्फ डिवाइड करना है, तो दिस 60/14। मैंने क्या किया यहां पर, मैंने यहां पर पूरे ये जो इक्वेशन है उसको 14 से डिवाइड कर दिया, डिवाइडेड बाई 14, तो ये हो गया 60/14, ये 14/14 हो गया 1, ठीक है? तो दिस इज नथिंग बट योर, बट अगर आप देखोगे आंसर ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, तो हम ये 60/14 को सिंप्लीफाई करना होगा। सबसे पहले 2 टेबल में आएगा 30 और ये 7,
सो इट इज 30 डिवाइडेड बाय 7. अब ये 30 डिवाइडेड बाय 7 कितना होता है, क्या करना होगा आपको, डिवाइड करना होगा. सो इट इज 30 डिवाइडेड बाय 7, 7 4s are 28, द रिमाइंडर इज नथिंग बट 2. तो इस चीज को आप कैसे लिख सकते हो, यू कैन राइट इट लाइक दिस. हमने क्या सीखा, देखो ये जो पार्ट है ना उसको मिक्स फ्रैक्शन, बिकॉज वो भी हमें पता होना चाहिए. मैंने क्या किया, मैंने 30 डिवाइडेड बाय 7 किया ना, तो सॉरी द आंसर इज 4, सो आई राइट 4, बट रिमाइंडर क्या है 2, तो मैं लिखूंगा 2. मैंने किससे डिवाइड किया था, तो ये इस नंबर से डिवाइड किया था ना, तो वो नंबर नीचे लिखना है 7. सो दिस इज नथिंग बट द कोशेंट, रिमाइंडर जो आया वो यहां पर, और ये है आपका डिवाइजर. इज इट फाइन, सबको ये मिक्स फ्रैक्शन समझा किस तरीके से लिखा, और उसके साथ साथ हमने सॉल्यूशन किस तरीके से किया है. ओके सोनाली जी, ये मिक्स फ्रैक्शन नहीं समझा. ओके लेट्स जस्ट सी दिस मिक्स फ्रैक्शन, वो जो मिक्स फ्रैक्शन है उसको वापस से देखते हैं. सपोज अगर मुझे यहां पर करना है 45 डिवाइडेड बाई 4, तो मैं क्या करूंगा, उसका मिक्स फ्रैक्शन चाहिए, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम एग्जाम में मिक्स फ्रैक्शन ही देता है. तो हम लोग जो डिवाइड करते हैं ना, वो तो डिविजन करना ही आप, 45 डिवाइड बाई 4, सो 4 वन जा 4, इट इज 0, ये नीचे आया 5, अगेन 4 वन जा 4, रिमाइंडर इज 1. सो जब कभी भी आप ऐसे डिवाइड कर लेते हो, आपको इससे आगे मैं नहीं जाता. यस परेश जी, यही नहीं समझा ना, वही हम लोग कर रहे हैं. यस वी आर रिपीटिंग इट अगेन, वी आर रिपीटिंग इट अगेन, डोंट वरी. ओके सो वंस यू आर डन विद दैट, जब आपको मिक्स फ्रैक्शन चाहिए ना, तब हमें डेसिमल नहीं लिखना है. आपको क्या करना है, अब यहां पर आपको तीन नंबर दिख रहा है, एक तो आपका आंसर होता है, तो सबसे पहला उसको लिखो 11, देन व्हाट इज योर रिमाइंडर 1, तो फिर उसको यहां पर ऊपर लिखो. किससे डिवाइड किया था, 4 से, तो 4 मस्ट बी रिटन ओवर हियर. ठीक है, तो मतलब कि अल्टीमेटली मैं आपको कहना क्या चाहता हूं, अगर सपोज आपके पास a बाई बी है, अगर आपको a बाई बी निकालना है, तो सबसे पहला क्या करोगे, आप a को b से डिवाइड करोगे, आपको कुछ ये सुना लीजिए, बताइए ना, यू कैन स्पीक. आई थिंक मैंने अनम्यूट किया है सबको. सर मैंने पूरा ए बी सी इज इक्वल टू ए बी बी सी एलसीएम फॉर्म में मैंने नहीं किया है, ए बी ब्रैकेट बी सी ब्रैकेट ए सी ब्रैकेट ऐसे मैंने सॉल्व किया है. मुझे कुछ अलग ही आंसर आ रहा है. मुझे आपने जो बोला 60 आया 15 आया वो मुझे आया प्रॉपरली, बट लास्ट में आपने जैसे सॉल्व किया ना पूरा उल्टा चला गया. ओके ओके ओके, मतलब मुझे मैंने दूसरे वे में सॉल्व किया है, लाइक पूरा होल ए बी सी को लेके ए बी ब्रैकेट में बी सी ब्रैकेट में और ए सी ब्रैकेट में. आपने जैसा किया मैंने वैसे सॉल्व नहीं किया है, बट फिर भी आपका जो आंसर है मेरा वही आंसर है, बट मैंने दूसरे वे में सॉल्व किया. मुझे आपका वे समझना है क्योंकि आपका ज्यादा इजी लग रहा है, मेरा पूरा कंफ्यूज जा रहा है. ओके कोई बात नहीं, क्या होगा ना स्लोली स्लोली ही सीख जाएंगे. बट डाउट कहां पर था आपको सुना लीजिए. मुझे ये ए प्लस सी ये सब आपने 60 की बात किया ना, 14 वर्क कैसे आया मुझे वो नहीं समझा. अच्छा ये 14 वाला, ओके ओके ओके, आई जस्ट एक्सप्लेन इट. ओके लेट मी जस्ट टेल यू, देखो सपोज सोनाली जी आप और आपके दो फ्रेंड हैं, तीनों लोग साथ में मिलके कोई एक काम 15 टाइम खत्म कर लेते हो, उसमें से आपने सिर्फ 1 टाइम किया है, तो उन दोनों ने कितना टाइम किया रहेगा. वही लॉजिक यहां पे लग रहा है, सिर्फ हम लोग चीजें यहां पे ऐसा लिख रहे हैं. देखो यहां पर क्या है, एबीसी तीनों लोगों ने साथ में मिलके किया, हमें आगे जाके क्या मिला कि बी ने उस 15 में से सिर्फ एक ही बार किया था, तो बाकी बचे हुए दो लोग अगर मैं बी को हटा देता हूं तो एक टाइम काम नहीं होगा ना, तो कितना टाइम काम होने वाला है, सिर्फ 14 टाइम्स होगा. अब ये लॉजिक समझ रहा है क्या. हाँ सर, वही चीज मैंने की, मुझे लगा मेरे बोलने पे समझेगा, बट अगर नहीं समझता तो मैं क्या करता पता, मैं इसके बाद जैसे मुझे ये मिल जाता था ना, तो मैं वापस से वैसा ही लिखता, ए प्लस बी प्लस सी इज 15, ऐसा लिखूंगा और फिर लिखूंगा मुझे पता है कि बी का 1 है, तो
बोलूंगा कि सब्ट्रैक्ट करो, तो देखो बी बी कैंसिल, यहाँ पर तो ए प्लस सी बचा, तो ए प्लस कितना टाइम क्या होगा 15 माइनस 1 14 ऐसा। नो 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 वी आर नॉट अज्यूमिंग राज जी, हम लोग देखो मैं वापस ही बोलूंगा, हम लोग एक फिक्स ड्यूरेशन में काम कर रहे थे, फिक्स ड्यूरेशन क्या था 60 दिन। सो व्हाट वी हैव लर्न, बी हैज कंप्लीटेड द वर्क वन टाइम इन 60 डेज, राइट? दैट इज अ ट्रिक ओवर हियर कि हम लोग 60 डेज एक फिक्स ड्यूरेशन में काम कर रहे हैं, तब जाके हम लोग ये एड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज एडिंग एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन पॉसिबल ही नहीं है। समझ रहे हैं राज जी? ओके ओके दैट्स फाइन। ओके हम कहां थे? हम कहीं और थे सर, देयर आर अदर वे देन एलसीएम टू सॉलिड। आशुतोष जी दूसरा तरीका क्या है, अगर सपोज मैं यहां पे एलसीएम नहीं करता, इसी प्रॉब्लम को मैं एलसीएम के बिना सॉल्व करता जो हमने फ्रैक्शन वाला सीखा था। खुशी जी इसको मिक्स फ्रैक्शन में करना क्यों जरूरी है? बिकॉज मोस्ट ऑफ द एग्जामिनेशन के अंदर डेसिमल में आंसर नहीं देते हैं, उनको पता है कि आपके पास कैलकुलेटर नहीं है, इसलिए उन लोग आपको मोस्ट ऑफ द आंसर इसी तरीके से मिक्स फ्रैक्शन में ही देंगे, ठीक है? उनके पीछे का रीजन क्या है मिक्स फ्रैक्शन का, बिकॉज आपके पास कैलकुलेटर होने वाला नहीं है, इसलिए दे डोंट वांट टू वेस्ट योर टाइम। आप डिवाइड तो करोगे लेकिन फ्रैक्शन में ही छोड़ दोगे उसको। एंड आशुतोष जी आंसर टू योर क्वेश्चन इज, हम लोग एलसीएम वे से क्यों जा रहे हैं, अगर सपोज मैं इसी प्रॉब्लम को एलसीएम के बिना करता तो मैं यहाँ पे इन 60 डेज की जगह पे क्या लेता पता है, मैं वहां पे 1 डे लेता, फिर मैं क्या सोचता 1/6 1/10 1/4, तो आपको सेम चीजें करनी पड़ती, बट किसके लिए, फ्रैक्शन के लिए, और फ्रैक्शन का एडिशन सब्ट्रैक्शन डिफिकल्ट होता है, इसीलिए एलसीएम मेथड को चूज किया जाता है जब नंबर्स ज्यादा हो जाता है। Is it fine, आशुतोष जी? Okay. Okay, हम लोग यहां पर थे, मैं क्या बता रहा था कि जब कभी भी आप डिवीजन करोगे तो आपको कुछ क्वेश्चन मिलेगा, कुछ रिमाइंडर मिलेगा। जब आप आंसर कैसे लिखोगे, आपका आंसर होता है क्वेश्चन फिर रिमाइंडर डिवाइडेड बाय डिवीजन, इस तरीके से आपका आंसर लिखना चाहिए, ठीक है? What I do is, there are other two types of problems as well. But better to practice what we have learned now, है ना? If you see मेरे पास और दो type के problem है, लेकिन यहाँ पर क्या बताया? To complete the work required if one worker take m times efficiency, efficiency अगर मैं अभी शुरू करूँगा ना तो और आपको confusion होगा। उससे बेहतर है कि हम लोग पहले दो type के problems को practice करते हैं। Let me just find out the questions for you all. Okay. See this question. मैं यहाँ पर question थोड़ा अभी अलग रख रहा हूँ। If they are working together, what amount of time they will take? सबसे पहले ये बता दो। A can complete the work in 15 days. B can complete the work in 20 days. अगर मैंने दोनों को साथ में काम करने दिया, व्हाट अमाउंट ऑफ टाइम दे विल टेक टू कंप्लीट द वर्क? चलेंगे, इसका ट्रिक तो अभी अभी हमने सीखा था। यस इट शुड बी 35। हाउ दिस आंसर 35 मस्ट हैव केम, नंबर को मल्टीप्लाई करो और नीचे ऐड करो, इट इज 15 प्लस, राइट? सो इट इज 15 इनटू 20 डिवाइडेड बाय 35, एंड इफ आई वांट टू डू द डिवीजन पार्ट, इट इज 3 जा, दिस इज 5, राइट? सो इट इज नथिंग बट 7, यस इट इज एक्चुअली नथिंग बट 60 डिवाइडेड बाय 7 इज द आंसर। विशाला जी कैसे, सब लोग यहां पर प्लीज देखेंगे एक बार मैंने जो किया वो सही लग रहा है क्या आपको? इज इट राइट व्हाट आई हैव डन?
right? Those who have got some other answer, this is the correct answer. Or ye 35, Nihar, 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 please, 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 add karke answer nahi chahiye. Number of days ko add nahi karenge, number of days ko add niche karna aur upar multiply karna. ठीक है, बिकॉज वो मिस्टेक अब नहीं होना चाहिए. अगर अभी किसी और को आंसर दिया 35, तो मुझे उसके घर आके पढ़ाना पड़ेगा. ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर, सिर्फ डेज को ऐड करने से आंसर नहीं मिलता. ओके, नाउ व्हाट इज आस्क इन द क्वेश्चन, इफ दे वर्क ओनली फॉर 4 days, उन्होंने 4 दिन काम किया, तो उन लोग ये पूछ रहे कि कौन से पार्ट ऑफ वर्क अभी बाकी है, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ द वर्क इज इनकम्प्लीट. तो सबसे पहला ये सोचते हैं कि 4 दिन के अंदर कितना काम हुआ रहेगा. Here I know they complete the work 1 times in this many days. Can you tell me A plus B in 1 day complete what amount of the work? Let's see. Yes, can anybody tell me 1 day ke andar unhone kitna kaam kiya hoga? Kaise milta tha 1 day ke liye? मैंने इतना हिंट दे दिया. 7 बस. यस, इट शुड बी उल्टा कर देना. इट इज 7/60 ऑफ द वर्क. अब मुझे पता चला कि उन्होंने 1 दिन काम नहीं किया, उन्होंने 4 दिन काम किया, तो मैं यहाँ पे डेज लिखूंगा, है ना. तो मैंने क्या किया, इसको 4 से मल्टीप्लाई किया, तो इसको बुरा ना लगे इसलिए इसको भी 4 से मल्टीप्लाई करो. ठीक है, तो इट इज 7 × 60 मल्टीप्लाइड बाई 4. अब 4 इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, 15 ऑफ द वर्क, राइट. So in 4 days they have completed 7. In 4 days they have completed 7/15 of the work is completed. उन्होंने क्या पूछा है? What fraction of the work is left? Can you see, Himanshu ji? अगर उन्होंने मुझे बोला है 7/15 हो चुका है, तो कितना पार्ट बाकी रहेगा? Very good, Zeenat ji. Right? हमें क्या करना है, हमें एक बार पूरा काम खत्म करना है, बट उसमें से कितना काम हो चुका है, 7/15 हो चुका है, तो बचा कितना है, इट इज नथिंग बट द डिफरेंस, द अमाउंट ऑफ वर्क लेफ्ट इज नथिंग बट 8. अभी डिफरेंस कैसे निकालेंगे, तो ये 15 − 7/15, राइट. कैसे सबट्रैक्ट करते हैं, तो ये नंबर ऊपर मल्टीप्लाई करना है, इज इक्वल टू 8/15 ऑफ द वर्क. ऑप्शन B was the correct. सबको समझा ये प्रोसेस के अंदर 8/15 कैसे आंसर आया? सर एक बार फिर से एक्सप्लेन कर सकते हैं? यस यस, व्हाई नॉट. सबसे पहले गिवन डेटा को हमने अच्छे से देखो, कभी भी एग्जाम में जा रहे हो तो पहले एक बार क्वेश्चन रीड करना चाहिए, मुझ पे इतना ट्रस्ट नहीं करना चाहिए. यहाँ पे लेफ्ट दिया था, राइट. ओके, ए कैन डू अ वर्क इन 15 डेज, बी कैन डू अ वर्क इन 20 डेज, इफ दे वर्क टुगेदर फॉर 4 डेज ओनली, देन द फ्रैक्शन ऑफ द वर्क लेफ्ट इज 1/4, 1/10, 7/15 एंड 8/15, राइट. तो डेटा के हिसाब से मुझे इतना पता चला कि दोनों लोगों को साथ में काम करना है, तो मेरे दिमाग में तुरंत ही स्ट्राइक किया कि मैं क्या करूंगा, दोनों का कंबाइन के बारे में सोचूंगा. वो कैसे मिलता है, मल्टीप्लाई करो न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में ऐड करो, तो वहां से मुझे मिला दोनों अगर साथ में काम करते हैं, दे कैन कंप्लीट द वर्क. कंप्लीट वर्क यानी कि 1W मैं लिखता हूं, 1 times वर्क इज कंप्लीटेड, मैं 1W लिखता हूं, राइट. इन हाउ मेनी डेज, दैट इज नथिंग बट 60/7 days. अगर मुझे सिर्फ 1 day के बारे में बात करनी, बिकॉज अल्टीमेटली मुझे कितना टाइम चाहिए, 4 days के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए था, तो मैंने सबसे पहले 1 day के बारे में सोचा. 1 day में कैसे मिलेगा, तो जो नंबर ऑफ डेज था उसका रेसिप्रोकल लेने से मुझे मिल जाता है अमाउंट ऑफ वर्क डन इन 1 day. वहां पे अगर n डेज में काम खत्म करता है तो 1 day में 1/n, तो रेसिप्रोकल लेना उल्टा. सो मुझे पता चला इन 1 day दे विल कंप्लीट दिस मच अमाउंट ऑफ द वर्क, 7/60 ऑफ द वर्क. अब 1 day की जगह पे 4 day तो वो कैसे मिला है, सो दैट इज मल्टीप्लाई बाय 4. अगर एक दिन में 7/60 है तो 4 day में उसका 4 times वर्क करेंगे, बेसिकली 4 × 16 कैंसिल 15. सो दे कंप्लीट 7/15 ऑफ द वर्क इन 4 days, बट हमें क्या चाहिए, बचा हुआ पार्ट. सो कंप्लीट वर्क क्या होता है, 1W से डिनोट करता है. कंप्लीटेड वर्क कितना है, 5/15 है, बचा कितना होगा, तो जो माइनस करके मिलता है वो जो हमें मिला 8/15.
इज इट फाइन एवरीवन, किस तरीके से इस क्वेश्चन को किया गया? सर 8/15 वाला पार्ट एक बार वापस बस समझे ना। यस यस यस, व्हाई नॉट, बट यहां तक सही था ना, ये 7/15 कैसे आया? हाँ सर, वो समझा। ओके, सो नाउ व्हाट इज आस्क इन द क्वेश्चन इज लेफ्ट अमाउंट ऑफ वर्क लेफ्ट। देखो ये क्या है ना, ये क्वेश्चन को एक अलग डिफिकल्टी लेवल देता है, बिकॉज अगर सपोज ये क्वेश्चन इतना ही पूछा होता ना कि इन हाउ मेनी डेज दे कंप्लीट द वर्क, दैट इज फर्स्ट डिफिकल्टी लेवल। सेकंड डिफिकल्टी लेवल क्या है कि इतने टाइम के अंदर कितना करेगा, और थर्ड डिफिकल्टी लेवल उन्होंने ऐड किया कि भाई कितना काम बाकी है। सबसे पहला काम खत्म कब होता है? व्हेन यू गेट 1W, 1W यानी कि एक बार काम खत्म हो चुका है। बट ये 1W होने के लिए क्या हुआ है, 1W कब होगा? जब ये 7/15 इतना काम यू हैव कंप्लीटेड। अब कंप्लीटेड को छोड़ के कुछ तो काम बचा होगा जो ऐड करने पर आपका काम हो जाएगा। वी वांटेड दिस लेफ्ट कि क्या बचा है काम कंप्लीट होने के लिए, सो दैट इज नथिंग बट एक्स। सो यहां पर ये चीज ऐड हो रही है, सामने जाएगी तो सब्ट्रैक हो जाएगी, तो एक्स इज सेम एज 1 - 7/15। मेरे पास दो फ्रैक्शन है, हाउ आई कैन फाइंड आउट द डिफरेंस? मुझे दोनों के डिनोमिनेटर में सेम नंबर चाहिए, है ना? तो दोनों के डिनोमिनेटर में सेम नंबर चाहिए, तो यहां पर भी मुझे 15 चाहिए, बट ऐसे ही 15 नहीं लिख सकता, मुझे बैलेंस करना होगा। तो मैंने नीचे जो 15 लिखा उसको ऊपर बैलेंस करना पड़ेगा 15 से। अब दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो दोनों के डिनोमिनेटर में लिखूंगा 15, न्यूमरेटर में क्या आएगा, यहां पर 15 - 7, व्हाट इज 15 - 7, इट इज 8/15, है ना? इसी चीज को हम लोग डायरेक्टली क्या करते हैं, अगर मेरे पास 1 - 7/15 होता है तो मैं 15 को 1 से मल्टीप्लाई कर देता हूं और फिर -7/15, that is an easy way. अगर आपके पास एक नंबर है, suppose if I have 2 + 3/5, मैं क्या करता हूँ, ये 3 को 2 से multiply कर देता हूँ और उसको add कर देता हूँ 3 के साथ। Is it fine? समझा किस तरीके से किया हमने ये circle? हाँ सर समझा, thank you. Okay, great great. Let's see another question of the similar type. This question is a good looking question. We can solve this question. कुछ issue नहीं है। देखेंगे question को एक बार। Okay. जैसे question देखा आपके दिमाग में कौन सा ट्रिक जा रहा है? क्या मुझे fraction की तरफ जाना चाहिए या फिर LCM की तरफ जाना चाहिए? हमारे पास दो तरीके हैं। Either you think about one day concept या either you think about LCM. यहाँ पर LCM थोड़ा इजी होगा बिकॉज नंबर्स थोड़े ज्यादा बड़े हैं, अदरवाइज फ्रैक्शन में 1/16, 1/12, 1/4 आएगा ना तो वो परेशान करेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन, LCM ले लो जितने नंबर्स है आपके पास उसके, LCM ऑफ 16, 12 एंड 4 क्या आएगा? ये कैलकुलेट करेंगे, हमने आज सीखा था तरीका। ना जो हमने वो डिवीजन वाला सीखा था ना कि 2 से शुरू करो, वो वाला ही करना है यहाँ पर। 36 16 के टेबल में नहीं आता है शैली जी, है ना? आप मुझे इन दोनों का एलसीएम होता तो 36 बोलते तो मैं मान लेता, बट यहाँ पर आंसर होने वाला है 48, है ना? 48 एलसीएम होगा बिकॉज 48 तीनों के टेबल में आता है। और एक चीज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने 48 की जगह पे अगर सपोज आपने 86 भी लिया होता फिर भी सेम मेथड काम करता। हम लोग LCM को क्यों प्रिफर करते हैं? बिकॉज वो छोटा नंबर होता है, कोई भी कॉमन मल्टीपल काम कर सकता है, ठीक है? बट सबसे पहला नोट करेंगे, हमने LCM निकाला, LCM ऑफ दिस थ्री नंबर इज 48, सो व्हाट आई डू इन 48 डेज क्या होगा मुझे ये सोचना। अब मेरा देखो ड्यूरेशन फिक्स है, पूरा का पूरा क्वेश्चन में सॉल्व करूंगा इन 48 डेज। सो यहां पे क्या दिखा है, ए कैन ले द रेलवे ट्रैक गिवन बिटवीन टू गिवन स्टेशन इन 16 डेज। तो अगर मैं ए को, ही कैन कंप्लीट द वर्क इन 16 डेज, मैं उसको 48 डेज देता हूं, कितनी बार वो काम खत्म कर सकता है? 16 डेज में एक बार करेगा, तो 48 डेज में कितनी बार करेगा? व्हाट
व्हाट वी यूज्ड टू डू, 48 डेज दिया, एक के लिए 16, तो रेट कितना है 3, 3 टाइम्स वर्क विल बी कंप्लीटेड. सिमिलरली कैन यू टेल मी व्हाट इज द आंसर फॉर बी, 48 डेज में वो कितना करेगा, फॉर बी 48/12 दैट इज नथिंग बट 4 टाइम्स. अब डेटा में क्या लिखा है, विद द हेल्प ऑफ सी, यानी कि ए बी एंड सी तीनों अगर साथ में काम करते हैं तो दे कैन कंप्लीट द वर्क इन 4 डेज. दैट मींस इट इज 48/4 दैट इज नथिंग बट 12 टाइम्स वर्क वुड बी कंप्लीटेड. कैन यू टेल मी अगर ये डेटा है तो सी ने कितने टाइम वर्क किया होगा टोटल, अगर तीनों साथ में काम करते हैं तो 12 टाइम करते हैं, उस 12 में से 3 टाइम्स तो ए ने किया, 4 टाइम्स तो बी ने किया, तो सी ने कितना टाइम वर्क किया रहेगा. नाउ कैन एवरीवन सी कि यहां पर आंसर 5 होना चाहिए था, 5 टाइम्स ऑफ द वर्क वुड बी कंप्लीटेड बाय सी, है ना. आउट ऑफ 12 4 टाइम्स उसने किया, 3 टाइम्स उसने किया, तो बचा हुआ 5 टाइम्स वर्क सी ने किया. व्हाट वी वांट, हमें पता चला इन 48 डेज सी कंप्लीट द वर्क 5 टाइम्स, बट हमें तो सिर्फ एक ही बार उससे काम करवाना है ना, वी वांट सी टू वर्क ओनली 1 टाइम. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को 5 से डिवाइड करना पड़ेगा, बिकॉज 5 है ना, तो 5 से डिवाइड किया 1. अगर आप वर्क को 5 से डिवाइड करोगे तो नंबर ऑफ डेज विल गेट डिवाइडेड बाय 5. सो कैन यू सी व्हाट इज दिस नंबर, ये क्या होने वाला है, डिवाइड करेंगे मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे, yes, try to give the answer in the mixed fraction, you can see answer mixed fraction mein hai, right, very good, it is option C, that is nothing but 9/3/5. सबको समझा आंसर तक किस तरीके से हम लोग पहुंचे. एलसीएम करने का फायदा क्या हो रहा है पता है, यहां पे हमें फ्रैक्शन के साथ ज्यादा खेलना नहीं पड़ रहा है. अगर वन डे से शुरू करता तो सब कुछ रेसिप्रोकल करते और फिर कैलकुलेशन डिफिकल्ट होते चलता. Is it fine, sir? Can you explain it again? Why not, Khushi ji? सबसे पहला काम हमने क्या किया? हमने सबसे पहला LCM निकाला. LCM 48 है, ये clear है, Khushi ji? 48 LCM कैसा है? वो समझ रहा है आपको? Yes. So दूसरा हमने काम क्या किया? हमने ये सोचा कि 48 days में क्या होगा? If A can complete the work in 16 days, ये दिया. है ना, अगर 16 डेज में एक बार काम करेगा तो 48 क्या है, 48 इज 3 टाइम्स ऑफ इट, यानी कि वो 3 टाइम काम खत्म कर सकते हैं. ये समझा आपको, ये 3 टाइम्स डब्ल्यू क्यू लिखा हमने. यस सर. ओके, सिमिलरली मैंने बी के लिए 4 लिखा और फिर क्या लिखा था, विद द हेल्प ऑफ सी, यानी कि ए बी एंड सी तीनों अगर साथ में काम करेंगे तो 4 डेज के अंदर काम हो जाता. अगर लेकिन 4 डेज की जगह पे 48 दिया तो मुझे 12 टाइम्स वर्क कंप्लीट हो जाएगा. अब उस 12 टाइम जो वर्क कंप्लीट हुआ उसके अंदर से ए ने कितना किया होगा, ए ने किया होगा 3 टाइम्स, बी ने कितना किया होगा 4 टाइम्स, यानी कि 7 वर्क तो इन्होंने नहीं किया है, इस 12 में से 7 टाइम उन्होंने किया, तो बाकी क्या बचा है, बाकी जो 5 टाइम्स बचा है वो सी ने किया. सो सी कंप्लीट 5 टाइम्स ऑफ द वर्क इन हाउ मेनी डेज, इन 48 डेज. याद रखेंगे हम 48 डेज में काम कर रहे थे, तो ये कैसे लिखा वो समझ रहा है, इन 48 डेज सी कंप्लीट 5 टाइम्स ऑफ द वर्क, बट हमें 5 टाइम्स काम नहीं करवाना है, हमें क्या करवाना है, एक ही टाइम काम करवाना है. सो मैंने 5 टाइम्स वर्क की जगह पे 1 टाइम वर्क लिखा, तो अगर वर्क 5 से डिवाइड हो रहा है तो ड्यूरेशन भी 5 से डिवाइड होना चाहिए, है ना. अगर देखो 5 का 1 हो गया तो ये ड्यूरेशन क्या हो जाएगा, वो भी 1/5 हो जाएगा, है ना, बिकॉज मैंने 5 टाइम्स वर्क की जगह पे 1/5 ऑफ 5 लिखा है,
वन टाइम कैसे मिला होगा, तो मैंने उसको डिवाइड बाई फाइव किया। तो अगर वर्क को आप फाइव से डिवाइड करें तो ड्यूरेशन को भी सेम से आपको डिवाइड करना है ना। और फिर डिवाइड डिवाइड करने के बाद ये नाइन थ्री बाई फाइव कैसे आएगा, समझता है वो? हाँ यस सर। ओके, इफ एनी वन ऑफ यू इज अनेबल टू गेट, तो नॉर्मल आपको डिवाइड करना है, नाइन जा इज 45 एंड द रिमाइंडर इज 3 है ना, तो इट इज 9 3 5 9 3 by 5। इज इट फाइन एवरीवन, सबको समझाइए। यहाँ पर देखो ये जो स्टेप है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बाकी सब कुछ सबको समझ जाता है। बट यहाँ पे 5 टाइम्स वर्क का अगर 1 टाइम वर्क किया तो मैंने क्या किया, बेसिकली अगर आप आगे आगे जैसे जाओगे ना, तो आपको सिर्फ सिंपली क्या करना है, यहाँ का 5 यहाँ से वहां जाएगा तो डिवाइड करेगा, और कुछ नहीं हो रहा है ना। और वहां पे क्या बचा, कुछ नहीं, यानी कि 1 बचा रहेगा बिकॉज मल्टीप्लीकेशन में था, है ना। 5 यहाँ पर था, सामने की तरफ गया तो डिवाइड करेगा, वही चीज कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर। इज इट फाइन, सबको ये सॉल्यूशन समझ रहा है? प्लीज कंफर्म इन द चैट बॉक्स बिकॉज आई कैन नॉट सी योर फेस, इवन द साइलेंस कुड नॉट बी द आंसर, राइट? Okay, that's fine. Let me just give you more questions. Okay. Okay, ये थोड़ा थोड़ा उसके बारे में हम लोग वेट करेंगे। इस थ्राइस एफिशिएंस के बारे में रहने देते हैं। Can do the piece of work be alone in B. Okay, this is a good question. We can talk about this. Think about this question. रीड करेंगे थोड़ा एंड ट्राई टू सॉल्व। सबसे पहले देखो, इफ यू वांट यू कैन इग्नोर द पार्ट ऑफ पेमेंट। आप सिर्फ मुझे ये बताओ, सी कैन कंप्लीट द वर्क इन हाउ मेनी डेज। आपको मुझे सिर्फ वो पार्ट बताना है, सी कैन कंप्लीट द वर्क इन हाउ मेनी डेज। ओके, अकॉर्डिंग टू खुशबू जी वो 3 days आ रहा है। ओके, 3 days नहीं होगा खुशबू जी, सी ना, विद द हेल्प ऑफ सी दे कंप्लीटेड द वर्क इन 3 days, यानी कि ए बी सी अगर तीनों साथ में काम करेंगे तब 3 days के अंदर हो जाएगा। रीड करेंगे क्वेश्चन सही से, विद द हेल्प ऑफ सी यानी कि ए बी सी तीनों ने साथ में काम किया तब 3 days के अंदर होगा, हमें सी अलोन के लिए चाहिए। Yes, we have to think about LCM. Very good. We have to think about LCM. LCM क्या है? 6 and 3. इन तीनों का LCM सोचो क्या है? Okay, very good. It is 24. तो हम लोग question शुरू करेंगे. In 24 is क्या होगा? उसके बारे में सोचो. उन्होंने क्या दिया है? A. A can complete the work in 6 days. 24 days में कितनी बार वो काम खत्म कर सकता है? It can complete the work 4 times. B can complete the work how many times? Yes, if 4 is nothing but 24 by 6. It is nothing but 3 times the work. That is nothing but 24 by 8 करके मिला होगा. फिर with the help of C, यानी कि A, B, C, अगर सबको साथ में करने बोला, तो कितना टाइम काम खत्म हो जाएगा? अकेल, अगर 3 days के अंदर 1 time करेंगे, तो अब यहां पर किस तरीके से होगा? दैट इज नथिंग बट नो इन 3 days दे कंप्लीट वंस, सो इन 24 days कितने टाइम का काम खत्म हो जाएगा? 24 by 3, दैट इज 8 टाइम्स दे कैन कंप्लीट द वर्क। सो कैन यू सी एबीसी सब लोग साथ में काम करेगा तो 8 टाइम होता है, उसमें से 7 times तो बी और सी दोनों ने साथ में किया है। कैन यू सी सी ने कितने टाइम काम किया होगा?
यस ओनली वन टाइम. सो यहां पर तो और इजी हो गया. 24 डेज सी विल कंप्लीट द वर्क वन टाइम. इज इट फाइन एवरीवन? सबको ये समझा? ओके, डिडंट गॉट द ए प्लस बी प्लस सी. ओके, लेट्स सी द क्वेश्चन. यहां पर क्वेश्चन में क्या लिखा है? विद द हेल्प ऑफ सी. अंडरस्टैंड वन थिंग, व्हेन दे आर टेलिंग मी विद द हेल्प ऑफ सी, दैट मींस ए और बी दोनों ने सी का मदद लिया है. ठीक है, विद द हेल्प ऑफ सी दे कंप्लीटेड द वर्क इन 3 days. है ना? सो इफ दे कंप्लीट द वर्क इन 3 days, तो उनको अगर मैंने 24 days दिए, इन 3 days दे कंप्लीट द वर्क वन टाइम. सो अगर मैंने उनको कितना टाइम्स दे दिया, मैंने उनको 8 times ज्यादा टाइम दिया ना, सो दे विल कंप्लीट द वर्क 8 more times. करेक्ट. एंड बेसिकली हम लोग ने ये 4 और 3 कैसे निकाला था, वैसे ही निकाला था ना, 24 divided by 6. उसी तरीके से 24 divided by 3 कर देते हैं. करेक्ट, वो भी एक तरीका था सोचने का. ओके, नाउ लेट्स सी. क्वेश्चन खत्म नहीं हो रहा. यहां पर एक डिफिकल्टी लेवल कैसे बताया उन्होंने, ये बोला कि यहां पर टोटल उनको पेमेंट कितना मिलता है. पेमेंट उनको मिलता है 3200 का. देखो लॉजिकली क्या होता है ना, जब हम लोग शेयर करते हैं तो अगर तीनों ने काम किया तो तीनों को इक्वली बटता है. बट हम लोग यहाँ पे वापस ही अज्यूम करके, लोग ह्यूमन नहीं है, ये लोग बहुत अच्छे लोग हैं, हमारे जैसे लोग नहीं है लालची. इन लोग क्या करेंगे, जिन्होंने जितना काम किया है उतना ही उसको पैसा मिलेगा. तो सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि सी ने कितना काम किया होगा. राइट, पहली बात, सी ने कितने दिन काम किया? 3 दिन काम किया. अगर सपोज मैं आपको पूछता हूं इन वन डे सी कंप्लीट व्हाट अमाउंट ऑफ वर्क, सी ने कितना काम किया होगा? ट्राई टू सी. इस लाइन से आपको ये दूसरा वाला लाइन मिल जाएगा. कैन यू टेल मी? यस नहीं, 1/3 ऑफ द वर्क कैसे? देखो मुझा, यही चीज गलत है. अगर तीन लोग हैं तो उन्होंने इक्वली काम नहीं किया है, उन्होंने अपनी एफिशिएंसी के उस ऊपर काम किया. अगर वो अकेला 24 days में खत्म कर सकता था तो इन वन डे, अरे यार ए कंप्लीट द वर्क इन 9 days, देन इन वन डे इट कंप्लीट 1/n ऑफ द वर्क. सो इट इज 1/24. क्या हो गया जी, ये 1/24 कहां से आ रहा है, समझ रहे हैं आप सबको? राजन मुजा, सर नहीं समझा 1/24 कहां से. अच्छा राज, आई थिंक आप 3 days के लिए नहीं, 1 day के लिए सोचना है. बेसिकली अगर ये 24 है ना, तो आप 24 को वहां पर सिर्फ डिवाइड कर. अदरवाइज भी हमने पता, आज सबसे पहला चीज वही देखा था कि ए कंप्लीट द वर्क, अगर उसने वन टाइम वर्क कंप्लीट किया इन एन, देन व्हाट वी लर्न, ए कैन कंप्लीट इन 1 day कितना काम करेगा वो, 1/n ऑफ द वर्क. ये सीखा था हमने राज. यस, आई डोंट नो किसका ऑडियो था, जिसका भी ऑडियो था मैं इसको राज बोल रहा हूं. But it is fine, right? So, उसी हिसाब से मैंने वही किया ना, मैंने देखो C complete one times work in 24 days. So, in one day, C can complete 1/24 of the work. है ना? सीधा का सीधा reciprocal लेना है. Is it fine, everyone, this 1/24? Yes, okay. Now, ये जो C है, उसने एक दिन नहीं, उसने 3 दिन काम किया. So, in 3 days, वो कितना काम करेगा? ना? एक दिन में 1/24, तो 3 दिन में 3 times of it. So it is 3/24. Very good. So what is that? 3/24 is what? It is 1/8. मतलब कि अगर C ने 3 days, यानी कि जितना दिन काम चला था, उसने अगर 1/8 of the work किया है, तो C का जो payment है, वो total payment का भी 1/8 होना चाहिए. जितना उसने काम किया है उतना ही अमाउंट ऑफ वर्क उसको मिलने वाला है. ठीक है, तो आंसर इज गोइंग टू बी व्हाट, इफ आई डिवाइडेड बाय 8, द आंसर इज गोइंग टू बी 4. ऑप्शन सी इज द करेक्ट वन. वेरी गुड, आई थिंक
त्रिशाला जी हमें कब से बता रहे थे कि सर लिख लो लिख लो लिख लो, लेकिन हमने लिखा ही नहीं, सुनते ही नहीं हम उनके। बट सबको यहाँ पर एक चीज समझनी है कि जब कभी भी हम लोग अमाउंट डिवाइड करेंगे तो अमाउंट किससे बेस पे डिवाइड होता है, ऑन द बेसिस ऑफ हाउ मच अमाउंट ऑफ द वर्क दे हैव डन टू कंप्लीट द वर्क, उसके बेसिस पे अमाउंट डिवाइड होता है। ठीक है, सबको ये सॉल्यूशन समझ रहा है किस तरीके से हुआ? ओके, दैट्स फाइन। ओके, लेट्स सी सम सिंपल प्रॉब्लम्स ऑफ दिस सिमिलर टाइप। ओके, देखेंगे ये क्वेश्चन आपके लिए, आई विल गिव यू फ्यू मिनट्स टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, ट्राई टू सी दिस क्वेश्चन, थोड़ा सोचेंगे इसके बारे में। रीड करेंगे किस तरीके से स्टार्ट करना है प्रॉब्लम को, उसके बारे में सोचेंगे। एंड वन थिंग आई विल जस्ट रिपीट अगेन, व्हेनेवर यू स्टार्ट सॉल्विंग द प्रॉब्लम इनिशियली टाइम लगता ही है। अगर जब आप ऐसे टाइप के प्रॉब्लम को तीसरी चौथी बार देखते हो तब वो रिड्यूस हो जाता है अमाउंट, है ना, तब क्या होगा ना, देयर वुड बी अ टाइम जब अगर प्रैक्टिस ज्यादा करोगे तो इवन विद इन अ वन मिनट यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम व्हिच इज रिक्वायर्ड इन द एग्जामिनेशन, बट दैट कुड बी अचीव्ड ओनली एंड ओनली आफ्टर सॉल्विंग मल्टीपल प्रॉब्लम्स, है ना, एक ही टाइप के प्रॉब्लम को बहुत बार सॉल्व करने के बाद वो चीज अचीव होती है, बिकॉज तब आपको पता है स्टेप्स क्या है, सिर्फ आप फिर नंबर्स लिखते हो, उससे पहले बेसिक फंडामेंटल को क्लियर करना है जिसका काम हम लोग कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, हाउ विल स्टार्ट दिस प्रॉब्लम, वन डे में शुरू करना है कि एलसीएम में शुरू करना है? एलसीएम इज ऑलवेज बेटर, सो जितने मेरे पास नंबर दिख रहे हैं उसका एलसीएम एन 50, व्हाट इज एन एलसीएम ऑफ दिस नंबर, इट इज 50, तो क्वेश्चन और इजी हो जाएगा एलसीएम से। सो इन 50 डेज क्या होगा, ए कैन डू द वर्क इन द सेम टाइम द बी के बी एंड सी कैन डू, यानी कि डेटा के अंदर मुझे बताया कि ए इज इक्वल टू बी, है ना, अब और क्या बताया कि ए प्लस बी कैन कंप्लीट द वर्क इन, तो इन 50 डेज हाउ मच अमाउंट ऑफ द वर्क इज कंप्लीटेड, कितनी बार काम खत्म हो जाएगा, 5 टाइम्स, आई विल राइट 5W। नाउ सी अलोन कैन कंप्लीट द वर्क इन हाउ मच टाइम, अगर वो 50 डेज के अंदर, तो मुझे यहां पे क्या लिखना चाहिए, वेरी गुड 1W, वेरी गुड। नाउ बाय यूजिंग दिस डेटा मुझे किधर तक पहुंचना है, मुझे बी तक पहुंचना है, बट उससे पहले कैन यू टेल मी व्हाट इज ए प्लस बी प्लस सी, यानी कि तीनों को अगर साथ में मैंने इतना टाइम दे दिया वर्क कितने टाइम कंप्लीट हो जाएगा, 6 टाइम। बट अब डेटा के अंदर मुझे और भी कुछ दिया है, डेटा के अंदर मुझे क्या दिया है, ये B की जगह पर मैं A लिख सकता हूं, ये B प्लस C की जगह पर मैं A लिख सकता हूं, तो मुझे पता चला A प्लस A इज नथिंग बट 6W, दैट मींस 2A इज नथिंग बट 6W। कैन यू टेल मी व्हाट मस्ट बी माय A देन, A क्या, A के सामने क्या लिखना चाहिए मुझे, वेरी गुड, इट मस्ट बी 3, हाफ करना है दोनों से, तो मतलब कि इतना सब कुछ लिखने के बाद मुझे क्या पता चला, देख सकते हो, कैन यू टेल मी द आंसर, देखो यहां पर a प्लस b 5w है, मुझे a का वैल्यू 3w, कैन यू टेल मी b का वैल्यू क्या है, नहीं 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 ओंकार जी, यहां पर इसको रीड करो, a प्लस b कंप्लीट द वर्क 5 times, उस 5 times में से a ने 3 times किया, तो B ने कितना किया, 2 times किया होगा। ओके, आई थिंक आप आंसर दे रहे थे 25 माइट बी, ओके, बट व्हाट वी फाउंड कि इन 50 डेज B कैन कंप्लीट द वर्क 2 times, हमें भाई 2 बार नहीं करवाना, एक ही बार करवाना है भाई, ज्यादा हो जाएगा 2 times, सो क्या करूंगा, ये जो 2 था वो सामने की तरफ वहां पे डिवाइड, सो इट इज 50 divided by 2, एंड दैट 50 divided by 2 इज बट 25 days. Is it fine? सबको समझ रहा है ये C answer किस तरीके से पहुंचे हम लोग? Sir. Yes. If you have any doubt, please ask. Sir.
सॉरी a इज इक्वल टू b प्लस c कहां से आया a इज इक्वल टू b प्लस c कहां से आया यस a कैन डू अ सर्टेन सेम टाइम एज b टुगेदर कैन डू यानी कि उन्होंने इनडायरेक्टली क्या बताया a अकेला b और c दोनों को कंबाइन करने का बराबर है ना okay is it fine everyone can we move for the next question for today and most probably the last question for today hai na aaj bhi hum log test nahi kar pa rahe totally fine hamara main motto tha ki aap tak concept pahunchana aur uske baad test lena hum log kal test le lenge theek hai koi issue nahi kal hum log time aur work ko continue karenge aur test lene wale let's go for one more question for today acha ye thoda efficiency wala hai isko hum log karenge jab efficiency seekh lenge अच्छा हाँ ये अच्छा लग रहा है ये प्रॉब्लम अच्छा है ना दिस इज वन ऑफ द टाइप ऑफ द प्रॉब्लम आई थिंक वी कैन डू हमने ऐसा कुछ तो किया भी है जस्ट सी द क्वेश्चन इन दिस क्वेश्चन यू आर ट्राइंग टू टेल मी राज यस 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 सो राज यहां पर क्या लिखा है होल वर्क यानी कि द वर्क इज कंप्लीटेड जिसको ही तो मैं 1W लिखता हूं 1W यानी कि द वर्क इज कंप्लीटेड वन टाइम द होल वर्क इज कंप्लीटेड वन टाइम व्हेन आई राइट 2W दैट मींस व्हाट द वर्क इज कंप्लीटेड टू टाइम्स इफ आई राइट हाफ W दैट मींस हाफ ऑफ द वर्क इज कंप्लीटेड है ना द होल वर्क इज कंप्लीटेड यानी कि वन टाइम्स द वर्क इज कंप्लीटेड है ना सर नॉट इन दिस वन सर हां यस यस ओके हां ओके दिस वन सर वो जो a plus b is equal to 5 वाला था ना सर यही क्वेश्चन है हां सर ये वाला यस सर ओके सो यू सी द क्वेश्चन देन b alone can do it in how many days it means what they are trying to tell you b alone is working so he has to do the entire work right yes sir sorry yes sir yes sir got the point and this was very good question I would say you thought about it ki why we are working on that 1W no one thought about it but you thought about it that's very good so always remember this is a by default thing agar suppose unhone sirf single ke bare mein sirf time pucha to it is very hidden given information ki unhone sirf ye pucha hai ki ek hi bar kaam khatam karna hai correct and practically speaking whenever such questions are given if they ask you time the time is for one times work अगर वन टाइम वर्क नहीं होगा तो दे विल स्पेसिफाई कि हाउ मच टाइम दे विल टेक टू कंप्लीट 50% ऑफ द वर्क 80% ऑफ द वर्क टू टाइम्स ऑफ द वर्क अगर कुछ नहीं बोला है तो बाय डिफॉल्ट इट इज वन टाइम्स ऑफ द वर्क ओके बट आई थिंक वी वेयर ऑन दिस प्रॉब्लम वन मोर इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम लेट्स ट्राई टू सी दिस है ना प्रॉब्लम बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है किस तरीके से ए एंड बी टूगेदर कैन फिनिश द वर्क इन 30 days they can finish the work in 30 days but what happened is they worked together for only 20 days together and after that b left and the remaining part of the work was finished by a in 20 days then they are asking in how many days a alone can finish the work hai na to unhone kya pucha ki a dekho yahan pe alone can finish the work yani ki 1w in how many days that they have asked ठीक है बट इंफॉर्मेशन क्या दिया है ए प्लस बी कंप्लीट द एंटायर वर्क इन 30 days ये इंफॉर्मेशन उन्होंने इज इट फाइन क्वेश्चन के अंदर ये चीज दिया है सबको समझ रहा है वेरी गुड आई कैन सी अ गुड आंसर्स वेरी गुड लेट्स जस्ट सी ट्राई टू सी द 60 इज द करेक्ट आंसर और नॉट ओके बट डेटा के अंदर इसके साथ साथ और भी कुछ चीज दी थी कि उन्होंने बोला था कि ए प्लस बी सबसे पहला मैं क्या सोचता हूं मैं सिर्फ वन डे के बारे में सोचता हूँ So in one day, what amount of the work is completed? What I should write over here inside this box? Yes, anyone? No, not two. I mean, क्या लिखा देखो one day. In one day, what amount of the work? Very good. It is 1/30. 1/30 of the work. Reciprocal करना था ना? वो जो day था वो सामने आके divide करने वाला था.
ठीक है, बट उन्होंने कितना दिन काम किया, 20 डेज, राइट? सो आई ट्वेंटी से मल्टीप्लीकेशन, सो दथिंग बट 20 से मल्टीप्लाई कर दूंगा सब चीज को, 20 बाई 30 ऑफ द वर्क इन वन डे की जगह पे अब लिखूंगा 20 डेज, है ना? मैंने ऐसा क्यों किया, बिकॉज क्वेश्चन के अंदर कि उन्होंने सिर्फ 20 डेज साथ में काम किया, सो इसलिए वन डे का मुझे 20 डे करना था, तो मैंने क्या किया, यहां से यहां पर मैंने उसको मल्टीप्लाई बाई 20 कर दिया. Now what is this? 0, 0 cancel. So A plus B can complete 2/3 of the work in 20 days. So can you tell me what amount of the work is left? Yes, 2/3 of the work is done. So bacha kya hai? 1/3 of the work bacha hai. Hai na? So this 1/3 of the work was completed by whom? ये बचा हुआ काम A ने किया, कितने दिन में किया, तो किया उसने 20 days के अंदर, but हमें क्या चाहिए, finish the work, यानी कि मुझे 1W चाहिए, so 1W के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, I have to multiply this by 3 to get the answer, है ना? इसको 3 से multiply किया तो 1W and the 20 क्या हो जाएगा, 60 days. Is it fine? सबको समझा किस तरीके से इसका सोल्यूशन लाया गया? Okay. So I think this was the last problem for the day. If you have any doubt, difficulty, you can ask. But don't leave the meeting because I'll be sharing that attendance in the feedback as well. Right? Okay. Let's see you here.